العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سورة التوبة. سورة التوبة کے بارے میں ہم نے بتایا تھا کہ اس کی ابتدائی 28 آیات مشرکین مکہ یعنی بنی اسرائیل کے مشرکین مکہ یعنی بنی اسماعیل کے خلاف جہاد سے متعلق ہے. اس کے بعد ہم نے بتایا تھا کہ اس کا دوسرا پیراگراف آیت نمبر 29 سے 35 تک 7 آیات میں اہل کتاب سے جنگ کا حکم دیا گیا ہے. اب ہم پھر آتے ہیں اس کے تیسرے پیراگراف پر, آیت نمبر 36 سے 41 تک. یہ 6 آیات ہیں اور اس میں بھی جہاد کا حکم دیا گیا ہے, جہاد کی ترغیب دی گئی ہے اور کہا گیا ہے کہ اگر تم جہاد نہیں کرو گے تو تمہیں ہٹا کر دوسری قوم لائی جائے گی. بہت بڑی وارننگ ہے اور امت مسلمہ کی بقا جہاد میں. تو امت مسلمہ پنپ نہیں سکتی جب تک کہ وہ جہاد نہ کرے اور عسکری طور پر اپنے آپ کو مضبوط نہ بنائے. اب دیکھیے, یہاں سب سے پہلے تو چارج شیٹ ہے مشرکین مکہ کے خلاف کہ ان عدت الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض منها 4 حروم. تو اب یہ دیکھیے کہ اللہ فرما رہا ہے کہ جب سے دنیا بنی ہے اس وقت سے سال کے 12 مہینے ہی ہوتی ہیں, 12 مہینوں کا کیلنڈر ہے یہ, اور اس میں سے 4 مہینے حرام ہیں, رجب, ذیقعد, ذیلحج اور محرم, یعنی 7واں مہینہ, 11واں مہینہ, 12واں مہینہ اور پہلا مہینہ. تو یہ 4 مہینے حرام. اب مشرکین ان مہینوں میں تبدیلی کیا کرتے تھے. اور اب دیکھیے ایک اور بات ہے, جنگ احزاب میں جو 5 ہجری میں پیش آئی, مشرکین مکہ تنہا نہیں آئے مکے سے. اس جنگ کو جنگ احزاب اس لیے کہا جاتا ہے کہ انہوں نے حوازن کے اور بنو فزارہ کے لوگوں کو اور بنو غطفان کے لوگوں کو اور دیگر جتنے مشرکین ممکن ہو سکتے تھے سب کو لے کر مدینے پر حملہ کیا اور مدینے کو چاروں طرف سے گھیر لیا گیا. اس جنگ کو جنگ احزاب کو جنگ خندق بھی کہتے ہیں. تو اللہ یہاں کہہ رہا ہے وَقَاتِلُوا الْمُشْرِكِينَ كَافَّةً كَمَا يُقَاتِلُونَكُمْ كَافَّةً, کہ تم سب مشرکوں سے مل کر لڑو جس طرح وہ سب مل کر لڑ رہے ہیں. دیکھیے بات کو سمجھیے. ابھی اس آیت سے ایک نقطہ میرے ذہن میں آتا ہے کہ جب عراق پر امریکہ نے بمباری کی تو وہ اقوام متحدہ کے ایک ریزولوشن کے ذریعے سے عراق پر آیا اور اس نے یہ بیہودہ اور غلط الزام لگایا کہ عراق کے پاس اور صدام حسین کے پاس ویپنز آف ماس ڈسٹرکشن. اس کے بعد اس نے یہ کہا کہ دنیا کے ہر ملک کو 5,000 کی تعداد میں فوج بھیجنی ہوگی, اور وہ انہوں نے کہا یہ الائیڈ فورسز ہیں, یعنی تنہا امریکہ نہیں لڑ رہا ہے بلکہ جاپان بھی ہے اس کے ساتھ, روس بھی ہے, برطانیہ بھی ہے, فرانس بھی ہے, جرمنی بھی ہے. تو اتنے سارے 40 ممالک مل کے آئے. پھر یہی لوگ افغانستان میں آئے, انہوں نے کہا کہ یہ بھی ایک انٹرنیشنل فورس ہے, صرف امریکہ نہیں ہے. اصل لڑنے والا تو وہی تھا, کمان انہی کے ہاتھ میں تھی, لیکن سب کو شامل کر لی. اب مسلمانوں سے یہ کہا جا رہا ہے قاتل المشرکین کافتن کما یقاتلونکم کافہ, مسلمانوں کے جو 57 ممالک ہیں ان کو بھی مل کر حملہ کرنا چاہیے جس طرح وہ سب متحد ہو کر آتے ہیں. تنہا نہیں آتا ایک ملک, بالکل اسی طرح مسلمانوں کو بھی
आना चाहिए। इसके बाद बताया जा रहा है इन नमन नसी ज़ियादतुन फिल कुफ्र। देखिए एक कुफ्र होता है और एक कुफ्र में ज़ियादत होती है, कुफ्र महाकुफ्र होता है, बड़ा कुफ्र होता है। नसी को कहा गया बिला शुबा नसी कुफ्र में एक बहुत बड़ी ज़ियादती है। नसी क्या चीज़ है ज़रा समझ लीजिए कि ये लोग करते ये थे कि एक महीने को 12 महीने के बजाय 11 महीने का कर लेते थे। तो हज के बाद मुहर्रम आता है, हज के बाद जब हाजी वापस जाते हैं अपने घरों को, तो ये मुहर्रम का महीना हराम महीना है, उसमें जंग नहीं हो सकती। वो कहते थे कि नहीं नहीं नहीं, ये मुहर्रम नहीं है, सफ़र है, सफ़र है। इसके बाद इसमें कत्ल गारतगिरी करते थे ये लोग, लूट मार। इसके बाद अगले साल महीने को साल को वो 13 महीने का कर देते, यानी पहले साल 11 और अगले साल 13 कर देते थे। और ताकि लियुआतिउ इद्दतमा हर्रमल्लाह फयुहिल्लु मा हर्रमल्लाह। इस तरह अल्लाह ने जिस चीज़ को हराम ठहराया था उसको हीले बहानों से वो हलाल कर लेते थे। ये बिल्कुल ऐसी बात है कि एक हफ़्ता आपने 6 दिन का कर लिया और कहा कि नहीं नहीं आज संडे नहीं है, आज संडे नहीं है, आज मंडे है। और फिर अगला हफ्ता आपने कह दिया कि वो 6-7 दिन का नहीं होगा, वो 8 दिन का होगा। इसको कहते थे नसी। तो ज़ुय्यिन लहुम सूउ आमालिहिम, तो फरमाया गया कि इनके आमाल को खुशनुमा, बुरे आमाल को खुशनुमा बना दिया गया। अब यहाँ तरगीब पर तरगीब है। देखिए पहली आयत मुसलमानों से खिताब, या अय्युहल्लज़ीना आमनू मालकुम इज़ा क़ीला लकुम फ़िरू फ़ी सबीलिल्लाहि साक़लतुम इलल अर्द अरदीतुम बिल हयातिद दुनिया मिनल आख़िरा फ़मा मताउल हयातिद दुनिया फ़िल आख़िरति इल्ला क़लील। फरमाया ऐ लोगो जो ईमान लाए हो, जब तुम्हें कहा जाता है कि अल्लाह की राह में निकलो, तो क्या वजह है कि इस्सा कल तुम इलल अर्द, तुम ज़मीन में धंस जाते हो। इस्सा कल तुम इलल अर्द, और यानी बैठ जाते हो, जिस तरह देखिए बैल जो है ना, बैलगाड़ी का बैल है या घोड़े गाड़ी गधे गाड़ी का गधा है ना, चल के नहीं देता, बैठा हुआ, उसको मारते जाइए उठ के नहीं देता, वो कहता है मैं थका हुआ, मैं नहीं करूँगा। ये बिल्कुल वही तस्वीर है। इसके बाद फरमाया इल्ला तनफिरू युअद्दिबकुम अज़ाबन अलीम, अगर तुम जिहाद के लिए नहीं निकलोगे तो अल्लाह ताला अज़ाब अलीम से, दर्दनाक अज़ाब से दोचार करेगा। व यस्तब्दिल कौमन गैरकुम वला तदुरुहु शैया, और तुम्हें हटा कर एक दूसरी कौम को ले आएगा, चाइनीज़ को ले आएगा, तातारियों को ले के आएगा। तो यस्तब्दिल कौमन गैरकुम वला तदुरुहु शैया, और तुम अल्लाह का कुछ बिगाड़ नहीं सकोगे। और इसके बाद बताया गया कि इस अखरजहु लज़ीन कफ़रू सानिया इस्नैन इधुमा फ़िल ग़ार, कि अल्लाह ताला ने आपकी पहले भी मदद की जब काफिरों ने आपको निकाल दिया, तो हज़रत अबू बकर और आप इधुमा फ़िल ग़ार, यहाँ हुमा फ़िल ग़ार से मुराद हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ इज़ यक़ूलु लिसाहिबिही ला ताज़न इन्ना अल्लाह मअना, जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अबू बकर से कह रहे थे घबराओ नहीं, अल्लाह हमारे साथ है, यानी अल्लाह की मदद हमारे साथ। फ़अन्ज़लल्लाहु सकीनतहु अलैहि वअय्यदहु बिजुनूदिन लम तरौहा वजअल कलिमतल्लज़ीना कफ़रू सुफ़्ला वकलिमतुल्लाहि हियल उलिया वल्लाहु अज़ीज़ुन हकीम। तो अल्लाह ताला ने सकीनत नाजिल की, ऐसे लश्कर जुनूद नाजिल किए जिसमें आप देख नहीं सकते थे, और काफिरों के कलिमे को नीचा कर दिया, और अल्लाह का कलिमा हमेशा बुलंद रहने वाला है। ला इलाहा इल्लल्लाह ये हमेशा बुलंद रहेगा, याद रखिए, अल्लाह को कौन शिकस्त दे सकता है। इसके बाद मुसलमानों से कहा जा रहा है इन फिरू खिफाफन वसिकाल वजाहिदु बिअमवालिकुम वअनफुसिकुम फी सबीलिल्लाह, हल्के हो या बोझल, इन फिरू खिफाफन वसिकालन, हल्के हो या बोझल, अल्लाह की राह में निकलो, वसाइल कम हो या ज़्यादा, घबराने की ज़रूरत नहीं, अल्लाह मदद करेगा तुम्हारी, निकलो अपने माल के साथ, अपनी जानों के साथ अल्लाह की राह में,
ذَلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ إِن كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ, یہ تمہارے حق میں بہتر ہے اگر تم یہ سمجھو. تو یہ جناب تھا تیسرا پیراگراف جس میں جہاد کے لیے ترغیب تھی اور دھمکی دی گئی کہ اگر تم جہاد نہیں کرو گے تو آپ کو عذاب علیم سے دوچار کیا جائے گا, وَيَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ, تمہیں ہٹا کر دوسری قوم کو لایا جائے گا. یہ بہت بڑی دھمکی. کاش ہمارے فوجی حکمران اور کاش ہمارے فوجی سپہ سالار اس نقطے کو اچھی طرح سمجھ لیں, اور مسلمان سپہ سالار ساری دنیا کے متحد ہوں اور ان آیات پر بار بار غور کریں کہ جو قومیں لڑتی نہیں, لڑنا چھوڑ دیتی ہیں اور اپنے آپ کو فٹ نہیں رکھتی, تو پھر اللہ تعالیٰ ان کو ہٹا دیتا ہے. اب جناب آ رہا ہے بہت ہی طویل پیراگراف ہے, اور یہ چوتھا پیراگراف, یہ آیت نمبر 42 سے 127 تک, یہ 86 آیات پر مشتمل ہے. 86 آیات پر طویل پیراگراف ہے, اور یہاں منافقین کے خلاف فرد جرم ہے, منافقین کی کمزوریوں کی نشاندہی کی گئی ہے, اور یہ بتایا گیا ہے کہ ان کے بارے میں چوکنا رہنا ضروری ہے. اور اب دیکھیے, منافقین جنگ تبوک میں نہیں آئے کیونکہ یہ بڑا لمبا سفر تھا. اب یہ آیت نمبر 42 سے یہ بات شروع ہو رہی ہے. لو کان عرضا قریبا وسفرا قاصدا لاتبعوا ولكن بعدت عليهم الشقه وسيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم يهلكون انفسهم والله يعلم انهم لكاذبون. یہ بات بتائی جا رہی ہے کہ اگر قریبی سفر ہوتا تو یہ شریک ہو جاتا, لیکن چونکہ لمبا سفر تھا, تبوک تک جانا تھا اور رومن امپائر سے مقابلہ تھا, تو یہ ہیلے بہانے کرنے لگے. یہلکون انفسہم, یہ اپنے آپ کو ہلاک کر رہے تھے, اور اللہ کہہ رہا ہے کہ یہ جھوٹے تھے جو کہہ رہے تھے کہ ہم میں استطاعت نہیں ہے. اچھا, اب یہ لوگ آئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور کہنے لگے کہ ہمیں چھٹی دے دیجئے, رخصت دے دیجئے. جیسے ہوتے ہیں نا جو اسکول میں یا دفتر میں جو لوگ ہوتے ہیں, جو ہے جھوٹی دلیلیں پیش کر کے رخصت لے لیتے. تو جیسے میرے پاس, میں جب کویت میں کام کیا کرتا تھا تو ایک آدمی میرے پاس آیا, کہنے لگا کہ سر چھٹی چاہیے, مجھے جانا ہے. میں نے اس کی درخواست پہ لکھ دیا لیو گرانٹیڈ, تو وہ چلا گیا وہاں جو دوسرے دفتر میں ہمارے. تو وہ پھر دفتر کا جو مندوب تھا ہمارا عربی, وہ آیا میرے پاس دوڑتے ہوئے اور کہنے لگا سر اس کی ماں جو ہے تیسری مرتبہ مری ہے, یعنی اس نے, یہ ابھی آپ کو یہ لے کے آیا ہے اپلیکیشن کہ میری ماں مر گئی ہے اور آپ نے اس کو چھٹی دے دی ہے, لیکن یہ اپنی ماں کو 3 مرتبہ مار چکا ہے, اس کی فائل میں یہ درخواست پڑی ہوئی. اس نے فائل لا کے دکھا دی. تو لوگ جھوٹے ہوتے ہیں نا, ماں کی کہتے ہیں, ماں کے اوپر بھی جھوٹ گھڑ دے کہ ماں مر گئی, جھوٹے ہوتے ہیں. تو منافقین کا بھی یہی حال تھا کہ وہ جھوٹی قسمیں کھاتے تھے اور وہ کہتے تھے کہ ہمیں چھٹی دے دیجیے. اب دیکھیے, یہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ٹوکا جا رہا ہے, اف اللہ عنک, اللہ آپ کو معاف کرتا ہے, لما اذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين. اب جو آیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کہتا تھا کہ سر میں تو نہیں آ سکتا, تو آپ کہتے تھے ٹھیک ہے, میری بیوی بیمار ہے, میری والدہ بیمار ہے, میں فلاں مجبوری ہے, فلاں مجبوری ہے. اللہ یہ کہہ رہا ہے لما اذنت لهم, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے ان کو کیوں اجازت دی, اور جب تک کہ تحقیق نہیں کی کہ یہ سچے ہیں یا جھوٹے ہیں. اس کے بعد اللہ کہتا ہے کہ جو سچے مومن ہیں, جو اللہ پر اور قیامت کے دن پر ایمان لاتے ہیں اور مال سے جان سے اللہ کی راہ میں جہاد کرتے ہیں, وہ کبھی جنگ سے جھوٹی اجازت طلب نہیں کریں گے.
بلکہ اجازت طلب کرنے والے وہ لوگ ہوتے ہیں جو لا یؤمنون باللہ والیوم الآخر وارتابت قلوبهم فی ریبہم فہم فی ریبہم یترددون. یہ جنگ سے رخصت وہی آدمی طلب کرتا ہے جو اللہ پر ایمان نہیں رکھتا, آخرت پر ایمان نہیں رکھتا, جن کے دلوں میں ریب ہوتا ہے اور اسی ریب میں, اسی شک میں وہ تردد کی حالت میں رہتے ہیں. تو اب اس کے بعد بتا دیا گیا, چلو اچھا ہوئی ہوا کہ لو خرجوا فیکم ما زادوکم الا خبالا, تو اچھا ہی ہوا کہ نہیں آئے, ہمارے ساتھ اگر ہوتے تو ہر جگہ راستے میں فتنے پھیلاتے, جھوٹی قبریں پھیلاتے, تو اچھا ہی ہوا کہ نہیں آئے. اس کے بعد اللہ کہہ رہے وَفِيكُمْ سَمَّاؤُونَ لَهُمْ, تو اور تمہارے درمیان ان کے جاسوس موجود ہیں, ان کے جاسوس موجود ہیں. سماؤن وہی جو کان لگا کر سنتے ہیں, واللہ علیم بالظالمین. تو اب دیکھیے پورا جو لمبا پیراگراف ہے آیت نمبر 42 سے 127 تک, یہاں ان منافقین کے بارے میں ہی چارج شیٹ ہے. دیکھیے یہاں آیت نمبر 53 اور 54 میں کہا جا رہا ہے وَمَا مَنَعَهُمْ أَن تُقْبَلَ مِنْهُمْ نَفَقَاتُهُمْ إِلَّا أَنَّهُمْ كَفَرُوا بِاللَّهِ وَبِرَسُولِهِ. اور کہا یہاں تک کہہ دیا گیا اگر یہ کوئی خیرات لا کر دیں تو ان کا صدقہ بھی قبول نہ کیا جائے. کیوں؟ کیونکہ انہوں نے اللہ اور رسول کا انکار کیا ہے. وَلَا يَأْتُونَ إِلَّا وَهُمْ كُسَالَى وَلَا يُنْفِقُونَ إِلَّا وَهُمْ كَارِهُونَ. اب یہ دیکھیے علامت بتائی گئی, یہ جب نماز کے لیے آتے ہیں بے دلی سے آتے ہیں, دکھاوے کی نماز ہوتی ہے, الَّذِينَ هُمْ يُرَاءُونَ, اور صرف ظہر کی, عصر کی اور مغرب کی نماز میں آتے تھے اور چہرہ دکھاتے تھے, آ کے اپنی حاضری لگوا دیتے تھے. فجر کی نماز چونکہ اندھیرے میں پڑھی جاتی تھی, عشاء کی نماز چونکہ اندھیرے میں پڑھی جاتی تھی, یہ غائب ہو جاتے تھے, بالکل صورت نہیں دکھاتے. اور الا وہ, تو یہ پیسہ بھی خرچ کرتے ہیں نا بوجھ سمجھ کر, ناگاواری سمجھ کے, یار چلو دے دیتے ہیں, چلو 10 روپے دے دیتے ہیں, تو بوجھ سمجھ کر یہ ایسا خرچ کرتے تھے. اب اللہ کہہ رہا ہے فلا تعجبک اموالہم ولا اولادہم انما یرید اللہ لیعذبہم بها فی الحیاۃ الدنیا, کہ ان کے مال سے اور ان کی اولاد کی کثرت سے دھوکہ نہ کھانا, اللہ تعالیٰ اسی کے ذریعے ان کو آزما رہا ہے اور اسی کے ذریعے ان کو عذاب میں مبتلا کرے گا. اور اس کے بعد وَيَحْلِفُونَ بِاللَّهِ, اللہ کی قسم کھا کر کہتے ہیں منافقین, کیا کہتے ہیں, اِنَّهُمْ لَمِنْكُمْ, کہ وہ لوگ آپ کے ساتھ ہیں, وَمَا هُمْ مِنْكُمْ, نہیں وہ آپ لوگوں میں شامل نہیں ہیں, وَلَكِنَّهُمْ قَوْمٌ يَفْرَقُونَ, اور یہ وہ لوگ ہیں جو ٹوٹنے والے لوگ ہیں, اور کہیں ان کو جگہ مل جائے, لَوْ يَجِدُونَ مَلْجَأً أَوْ مَغَارَاتٍ أَوْ مُدَّخَلًا لولو الیہ وہم یجمعون. تو اچھا اب اس کے بعد دیکھیے, اب منافقی کی ایک اور علامت, ایک ہی علامت تھی, جب پیسہ خرچ کرتے ہیں تو یعنی دل کی بوجھ کے ساتھ, اور وہم کاری ہوں, اور دوسری یہ کہ نماز کے لیے آتے ہیں تو بے دلی کے ساتھ بوجھ سمجھ کے آتے ہیں. اب تیسری نشانی آ رہی ہے, وَمِنْهُمْ مَنْ يَلْمِزُكَ فِي الصَّدَقَةِ, منافق کی ایک اور پہچان کہ وہ آپ کو کہتے ہیں کہ دیکھو ہمیں نہیں دیا, اس کو دے دیا, اس کو دے دیا, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اعتراضات کرتے ہیں کہ مال غنیمت میں سب کو برابر نہیں دیتے, کسی کو ساتھ ناانصافی کرتے. تو اب اس کے بعد دیکھیے ان کی ذہنیت, فَإِنْ أُوتُوا مِنْهَا الرَّدُوا وَإِنْ لَمْ يُوتَوْا مِنْهَا إِذَا هُمْ يَسْقَطُونَ, ان کو کچھ دے دو خوش رہتے, اور ذرا نہ دیا جائے تو بگڑ جاتے ہیں. وزارت دے دو ٹھیک آپ کے ساتھ ہوتی ہے, وزارت نہ ہو تو پھر سازشیں کرتے رہتے ہیں. یعنی پیسہ چاہیے ان کو, عہدہ چاہیے, منصب چاہیے, یہ ہے ان کی. یعنی فَإِنْ أُوتُوا مِنْهَا رَضُوا, کچھ دو تو یہ خوش رہتے ہیں, اور وَإِن لَمْ يُوتَوْا, اگر انہیں کچھ نہیں دیا گیا, مِنْهَا إِذَا هُمْ يَسْخَطُونَ, تو پھر یہ ناراض ہو جاتے ہیں, بگڑ جاتے ہیں, فارورڈ بلاک بناتے ہیں اور سازشیں شروع کر دیتے ہیں.
یعنی پیسے کے مفادات کے بندے ہیں، یہ سب بکاؤ مال ہے. تو اب اس کے بعد سنیے، اب یہ زکوٰۃ کے مداد کی آیت آ رہی ہے، آیت نمبر 60. تو انما الصدقات للفقراء، یعنی زکوٰۃ کی رقم ان منافقین کو نہیں دی جا سکتی. انما میں حسر پیدا ہو گیا نا، زکوٰۃ کی رقم تو یہ لوگوں کے لیے، یہ ہٹے کٹے بڑے بڑے زمیندار ہیں، ان کو گورنمنٹ کی زکوٰۃ کیسے ملے گی؟ لیکن پاکستان میں یہ بھی ہوا ہے، سن لیجیے، کہ یہ جو بے نظیر انکم فنڈ تھا، اس میں بڑے بڑے لوگوں نے جعلی ناموں کے اوپر 25,000 ماہانہ یہ نکلواتے رہے. یہ کام بھی ہوتا ہے، غریبوں کی رقم آئی رکھا جاتی. تو یہاں بتایا گیا انما الصدقات، زکوٰۃ کے 8 ہیڈس ہیں، دیکھیے، للفقراء والمساکین، فقیروں کے لیے، مسکینوں کے لیے، والعاملین علیہا، جو زکوٰۃ وصول کرتے ہیں، تقسیم کرتے ہیں، تو ان کی تنخواہیں بھی زکوٰۃ کے پیسے سے دی جا سکتی ہیں، چاہے وہ اپنی جگہ امیر ہی کیوں نہ ہو، کیونکہ یہ اوور ہیڈس ہیں، یہ اوور ہیڈس ہیں. یہ اس کے بعد والمؤلفت قلوبہ، اور جن مؤلفہ، سنیے یہاں یہ مفعول ہے، مؤلفہ، مؤلفہ نہیں ہے، مؤلفہ. تو ان کے دل پہلے سے جیتے جا چکے ہیں، اور یہ اسلام کے لیے یہ پوری طرح ان کا دل کھل گیا ہے. وہ پھر رقاب، رقاب رقبہ کی جمع ہے، یعنی گردن چھڑانے کے لیے، اور والغارمین، یعنی مقروض لوگوں کو جو ہے زکوٰۃ دی جا سکتی ہے. وہ فی سبیل اللہ، اور اللہ کے راستے میں، یعنی جہاد کے لیے، اور حج وغیرہ بھی اس میں شامل ہے. وابن السبیل، اور مسافر، مسافر دیکھیے اپنی جگہ امیر بھی ہو، لیکن اگر وہ اس شہر میں آ کر غریب الوطنی میں غریب ہو گیا ہے، تو اس کو بھی زکوٰۃ دی جا سکتی ہے. فریدتم من اللہ، یہ اللہ کی طرف سے ایک فریضہ ہے زکوٰۃ، کوئی سفارش نہیں ہے، یا مباح یا مستحب نہیں، فرض ہے. فریدتم من اللہ واللہ علیم حکیم، اور اس میں حکمت ہے، اللہ جانتا بھی ہے. حکمت کیا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تو خذ من اغنیائہم و ترد الی فقرائہم، یہ ان کے امیروں سے لی جائے گی، اور ان کے غریبوں سے، ان کے غریبوں کو دی جائے گی. اچھا، ومنہم الذین یؤذون النبی ویقولون ہو اذن، اچھا ان میں سے، منافقین میں سے کچھ لوگ ایسے ہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف دیتے ہیں، اذیت پہنچاتے ہیں، اور کہتے ہیں یہ کان کے کچے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو اس کا جواب دیجئے، قل کہ اذن خیر لکم، کہ یہ تم لوگوں کے لیے بہتر ہے. یومنو باللہ، اللہ پر ایمان رکھتے ہیں، وہ یومنو للمؤمنین، اور مومنین پر اعتماد کرتے ہیں. ورحمت للذین آمنوا منکم، اور جو لوگ ایمان لائے ہیں تم میں سے، ان کے لیے سراسر رحمت ہے. والذین یؤذون رسول اللہ لہم عذاب علیم، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عذاب، تکلیف پہنچاتے ہیں، ان کے لیے دردناک عذاب ہے. اب وہ آ کر جھوٹی قسمیں کھاتے ہیں کہ آپ کو راضی کر لے، حالانکہ یہ بالکل مومن نہیں ہے. اور یہ بتا دیا گیا کہ جو اللہ اور رسول سے دشمنی کرتا ہے، اس کے لیے دوزخ کی آگ ہے. انہ من یحادد اللہ ورسولہ فإن له نار جہنم خالدین فیہا. تو اب اس کے بعد دیکھیے، بتایا جا رہا ہے المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض، کہ یہ منافق مرد اور منافق عورتیں ایک دوسرے کے ساتھی ہوتے ہیں. اب دیکھیے، مثال کے طور پر پاکستان، آپ ٹیلی ویژن کے اندر دیکھتے جائیے، جو اسلام کے خلاف ہرزہ سرائی کرتے ہیں، کبھی پردے کے خلاف بولتے ہیں، کبھی کہتے ہیں میرا جسم میری مرضی، اور اس طرح کی جو باتیں کرنے والے لوگ ہوتے ہیں، تو یہ مردوں میں بھی ہوتے ہیں، عورتوں میں بھی ہوتے ہیں. مردوں کی سپورٹ کرتے ہیں عورتیں کرتی ہیں، اور عورتوں کی سپورٹ مرد کرتے ہیں. دونوں سیکولر ہوتے ہیں، دونوں بے دین ہوتے ہیں، دونوں اسلام کے دشمن ہوتے ہیں، منافق ہوتے ہیں. اور یامرون بالمنکر، منکر کا، حرام چیزوں کا حکم دیتے ہیں، کہتے ہیں پردے کی کیا ضرورت ہے، گھومو. وہ کہتے ہیں کہ لباس میں آزادی ہونی چاہیے،
मेरा जिस्म मेरी मर्जी, और वह यनहौन अनिल मारूफ, और नेकी के कामों से रोकते हैं, वह यखबीदून अयदीहिम, और अपने हाथ रोके रखते हैं, अल्लाह की राह में पैसा खर्च नहीं करते, कि नसुल्लाह फनसीहिम, तो उन्होंने अल्लाह को भुला दिया तो अल्लाह ने उनको भुला दिया। इन्नल मुनाफिकीन हुमुल फासिकून, बिलाशुबा मुनाफिकीन ही फासिक होते हैं। और बताया गया है कि काफिरों और मुनाफिकीन दोनों को, औरतों को मर्दों को, अल्लाह ताला दोजख में डालेगा, इन पर अल्लाह की लानत होगी और इनके लिए दायमी अजाब होगा। और इसके बाद फिर ये बात बताई गई, इसके बरखिलाफ़ वलमोमिनून वलमोमिनातु बादुहुम औलिया उबाद, कि मोमिन मर्द और मोमिन औरतें एक दूसरे के वली और सरपरस्त होते हैं, एक दूसरे को नेकी का हुक्म देते हैं, बुराइयों से रोकते हैं, नमाज कायम करते हैं, ज़कात देते हैं, अल्लाह और रसूल की इताअत करते हैं। उलाइका सयरहमुहुमुल्लाह, अल्लाह बहुत जल्द इन पर रहम फरमाएगा। इन्नल्लाह अज़ीज़ुन हकीम, और इनके लिए फिर जन्नात हैं, बागात हैं, और सबसे बढ़कर क्या है, व रिदवानुम मिनल्लाह अकबर, सबसे बड़ी चीज़ है अल्लाह की रजामंदी, अल्लाह का रिदवान, ज़ालिका हुवल फौज़ुल अज़ीम। अब देखिए आयत आ रही है बड़ी अहम, या अय्युहन नबी जाहिदिल कुफ्फार वल मुनाफिकीन वख़लुस अलैहिम, काफिरों से भी जंग कीजिए और मुनाफिकीन से भी जंग कीजिए और सख्ती कीजिए, व मा वाहुम जहन्नम, ये दोनों का ठिकाना दोज़ख़ है, काफिर भी मुनाफिक भी, बल्कि मुनाफिकीन के लिए तो दर के असफल है। और इसके बाद इनको दावत दी गई और कहा गया, वहीं यतवल्लौ युअद्दिबहुमुल्लाहु अज़ाबन अलीमन फिद दुनिया वल आखिरत, इनको दुनिया में भी अजाब होगा, आखिरत में भी अजाब होगा। वमा लहुम फिल अर्दि मिन वली वला नसीर, और पूरे रुए ज़मीन पर इनका कोई वली नसीर मददगार सरपरस नहीं हो सकेगा। अच्छा जी, अब इनके बारे में कुछ और मुनाफिकीन की सिफात देखिए, अल्लज़ीन यलमीज़ून अल्मुतव्वीइन मिनल मुमिनीन फिस्सदक़ाति वल्लज़ीन ला यजिदून इल्ला जुहदहुम फयस्करून मिनहुम सक़िरल्लाहु मिनहुम वलहुम अज़ाबुन अलीम। अच्छा, मुसलमानों में से कुछ लोग मेहनत मजदूरी करके ला कर, चूँकि साहिब ईमान थे, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मामूली रकम देते थे, उस पर इनका मजाक उड़ाते थे, देखो क्या लेके आया। तो इसमें युसिरून अला अनफुसिहिम वलव काना बिहिम क़सीसा, खुद ज़रूरतमंद होने के बावजूद ईसार करने वाले बड़े अजीम शान हस्तियाँ उस वक्त मौजूद थी, और रात तमाम ये लोग ऐसे लोग थे कि खेतों को पानी देते थे और चंद खजूरें मिल जाती थी इनको, वो खजूर भी लाकर अल्लाह के राह में खैरात करते थे। अब देखिए मुनाफिकीन के बारे में आयत आ रही है 80 नंबर, इस्तग़फिर लहुम औ ला तस्तग़फिर लहुम इन तस्तग़फिर लहुम 70 मर्रा फलन यग़फिर अल्लाहु लहुम। अब यहाँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कह दिया गया, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप इनके लिए इस्तग़फार करें या न करें, सिफारिश करें ना करें, कि अल्लाह दुआ करें इनके लिए, मग़फ़िरत कर दे, मग़फ़िरत कर दे, आपका दुआ करना न करना बराबर है। और अगर आप 70 मरतबा भी ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन मुनाफिकीन के लिए दुआ करेंगे, तब भी मैं इनको माफ़ नहीं करूँगा। क्यों? बिअन्नहुम कफ़रू बिल्लाहि व रसूल, इसलिए कि उन्होंने अल्लाह और रसूल का इनकार किया। वल्लाहु ला यहदिल क़ौमल फ़ासिक़ीन, अल्लाह नाफ़रमान लोगों को हिदायत नहीं देता। अच्छा, अब इसके बाद देखिए, जंग से वापस जब आ गए, बड़े खुश के कहते कि चलो अच्छा ही हुआ हम नहीं गए, बच समझे। तो इस तरह ये इनका किरदार होता है। अब इसके बाद अल्लाह ताला ये हुक्म देता है, वला तुसल्ली अला अहद मिनहुम माता अबदा, कि इनकी नमाज जनाजा कभी न पढ़ना। और इन मुनाफिकीन के नाम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने रास्तदार हजरत हुज़ैफ़ा बिन यमान को बता दिया था। तो लोग करते ये थे कि हजरत हुज़ैफ़ा बिन यमान को देखते थे,
अगर वो नमाज जनाजा में शरीक होते तो लोग भी शरीक होते, अगर वो नमाज जनाजा में शरीक ना होते तो वो भी शरीक ना होते। ये वो पहचान थी कि कौन मुनाफिक है और कौन नहीं है। वला तकुम अला कब्रिही, और फरमाया कि इनकी कब्र पर कभी खड़े होकर दुआ ना करना और इनकी नमाज जनाजा ना पढ़ना। और ये जो है इन्होंने अल्लाह और रसूल का इनकार किया है और फिस्क की हालत में इनकी मौत हुई है। और इन्होंने पीछे रह जाना गवारा किया, इसके बरखिलाफ़ जो लोग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी कर रहे हैं, उलाइका लहुमुल खैरात व उलाइका हुमुल मुफ्लिहून। तो अब या तज़िरून इलैकुम इज़ा रजातुम इलैहिम कुल ला तातज़िरून। अब यहाँ से देखिए ये दसवां पारा ख़त्म हो गया, ग्यारहवां पारा शुरू हो रहा है कि ये आपके पास आएंगे मुसलमानों के पास और माजरत करेंगे आपकी वापसी पर, यानी जंगे तबुक से वापसी पर ना हुजरे में। आप इनसे कह देना ला तातज़िरून लन नुमिना लकुम, हम आप पर एतबार नहीं कर सकते। क़द नब्बअना अल्लाहु मिन अख़बारिकुम, अल्लाह ने आपका सारा पोल खोल दिया है आप कितने पानी में हैं। وَسَيَرَى اللَّهُ عَمَلَكُمْ وَرَسُولُهُ ثُمَّ تُرَدُّونَ إِلَىٰ عَلِمِ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ। तो अल्लाह ताला देख रहा है और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी तुम्हारे अमाल देख रहे हैं, और फिर क़यामत के दिन जो है अल्लाह के पास पेश किए जाओगे और वो फिर बताएगा कि आप लोग क्या कुछ करते रहे हैं। अब देखिए यहाँ पर दो किस्म के आराब का जिक्र हुआ। आराब, आराबियुन की जमा है आराब, और एराब अलग चीज़ है। एराब, एराब ज़ेर ज़बर पेश को एराब कहते हैं, या लफ्ज़ के ऊपर जो हरकत व सकनात वगैरह लगाई जाती हैं इसको एराब कहते हैं। और नहव में एराब का मतलब होता है इस्म के आखिर में जो अलामत होती है रफ़ा की, जर की और नस्ब की, उसको एराब कहते हैं। तो अब देखिए अल्लाह कह रहा है अल आराबु अशद्दु कुफ्रन व निफाकन व अशदरु अल्ला यालमु हुदूद मा अंज़लल्लाह अला रसूलिही। अच्छा, आराब तो देहाती लोग हैं, बद्दू लोग, देहाती लोग, इनके बारे में अल्लाह कहता है कि ये अशद्दु कुफ्रन व निफाक, ये कुफ्र में और निफाक में बड़े शदीद होते। देखिए शहरी आदमी ज़रा गौर से बात समझिए, वो महज़ब होता है, रिफाइंड होता है और बातचीत का सलीका उसको होता है, देहाती में ये नहीं होता। अच्छा, शहरी आदमी भी मोमिन हो सकता है, काफिर हो सकता है, और देहाती आदमी भी मोमिन हो सकता है, काफिर हो सकता है। लेकिन अगर देहाती आदमी काफिर हो जाए तो उसके पास दो मनफी नुक्ते जमा हो जाते हैं। एक तो वो काफिर है, इस्लाम का दुश्मन है, दूसरे ये कि उसकी देहातियत और उसका अखड़पन, और वो उसको फिर इसलिए फरमाया अशद कुफ्र व निफाक, तो फिर वो कुफ्र व निफाक में बहुत ही शदीद होता है। इसके बरखिलाफ़ वमिन अल आराबी मन यत्तखिज़ु मा युन्फ़िक़ु मग़रबन व यतरब्बसु बिकुम अद-दवा। कुछ आराबी ऐसे होते हैं जो अल्लाह की राह में खर्च करते हैं, उसको बोझ और चट्टी जुर्माना समझ के खर्च करते हैं, और आप लोगों के लिए कहते हैं कि यार कोई आफत आए, ये मरे तो हमारी जान छूटे। यतरब्बसु बिकुम अद-दवा, अल्लाह कहता है अलैहिम दायरतु सौ वल्लाहु समीउन अलीम, खुद इनके ऊपर ये चीज़ें। और ये बात बताई गई कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ ये एक ज़रिया है इनकी कुर्बत का। और बताया गया कि वस्साबिकून अल-अव्वलून मिनल मुहाजिरीन वल अंसार वल्लज़ीन तबऊहुम बिएहसान रदियल्लाहु अन्हुम व रदू अन व अद्दा लहुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अन्हार खालिदीन फीहा अबदा ज़ालिकल फौज़ुल अज़ीम। और देखिए कि जो लोग सबसे पहले ईमान लाए, अस्साबिकून अल-अव्वलून, इनमें दो कैटेगरी से, एक तो हैं मुहाजिरीन और एक अंसार।
मुहाजरीन में भी कुछ लोग पहले पहली दावत आम के बाद ही इस्लाम ले आए, और उससे पहले भी हज़रत अबू बकर और वगैरह ईमान ले आए, और इसी तरह अंसार 11 नबी में एक वफद आया था 6 लोगों पर मुश्तमिल, वो सबसे पहला वफद था, उनका दर्जा बहुत बुलंद है, और उसके बाद दूसरा वफद 12 लोगों का आया, फिर तीसरा वफद 72 लोगों का वफद आया। तो ये बात बताई जा रही है कि जो जो बाद में आने वाले भी हैं, क़यामत तक मुसलमान आते रहेंगे, तो वो इन मुहाजरीन अंसार मुहाजरीन जो हिजरत करके आए, अंसार जिन्होंने उनको पनाह दी, तो दोनों के रास्ते पर चलेंगे, रदियल्लाहु अन्हुम व रदवान, तो अल्लाह उनसे राज़ी हो जाएगा और वो अल्लाह से राज़ी हो जाएंगे, और उनके लिए अल्लाह ताला ने जन्नत को तैयार कर रखा है जिसमें हमेशा रहेंगे, और ये बड़ी कामयाबी है। और बताया गया वमिम मन हौलकुम मिन अल आराब मुनाफिकून, और आपके अतराफ कुछ ऐसे देहाती मुनाफिक हैं, तो मरदू अलन निफाक, वो निफाक में बड़े तेज़ हैं, और ला तालमुहुम नहनु नालुहुम, आप नहीं जानते लेकिन हम जानते हैं, हम उसको दो मर्तबा उनको अज़ाब देंगे। तो इसके बाद देखिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया गया कि आप सदक़ा वसूल कीजिए, ज़कात वसूल कीजिए, और इनका तज़किया कीजिए और इनकी तरबियत कीजिए। अब आगे आ रही है 107 नंबर आयत, वल्लज़ीना तख़ज़ू मस्जिदन दिरारन व कुफ़रन व तफ़रीक़न बैनल मोमिनीन व इरसादन लिमन हारबल्लाह व रसूलहू मिन क़ब्ल व ला यहलिफुन्ना इन अरदना इल्ला अल-हुस्ना वल्लाहु यशहदु इन्नहुम लकाज़िबून। तो यहाँ पर बात हो रही है वो मुनाफिकीन जिन्होंने एक मस्जिद बनाई थी, मस्जिद दरार, तो उसके बारे में अब आगे हुक्म आ रहा है। ये यानी 1.5 इंच की मस्जिद थी, वल ला तकुम फीह अबदा, ला तकुम फीह अबदा, इसमें कभी नमाज न पढ़ना, और इसको गिरा दिया गया, मिसमार कर दिया गया, क्योंकि यहाँ आके मुनाफिक बैठते थे, ये उनका अड्डा था। और देखिए एक और मस्जिद का जिक्र हुआ है कुरान मस्जिद में, मस्जिदुन उस्सिसा अला तक्वा, वो मस्जिद जिसकी बुनियाद तक्वे पर रखी गई है, और ये मस्जिद है मस्जिद कुबा, जिसके बारे में हदीस है कि जो आदमी घर से वुजू करके जाए और मस्जिद कुबा में 2 रकात नमाज पढ़े तो उसको उम्रे का सवाब मिलेगा। तो यहाँ देखिए उनकी सारी तारीफ बयान की गई है जो इन मुनाफिकीन का पोल खोलते हैं। आयत नंबर 111 बड़ी अहम है, देखिए इन्नल्लाह अश्तरा मिनल मोमिनीन अनफुसहुम व अमवालहुम बिअन्ना लहुमुल जन्नत, अल्लाह ताला ने मोमिनीन की जान और माल दोनों को ख़रीद लिया और कहा कि इसके बदले में भी अन्ना लहुमुल जन्नत, इनके लिए जन्नत होगी। युकातिलून फी सबीलिल्लाह, अल्लाह की राह में लड़ते हैं, फयक्तुलून व युक्तलून, और वो कत्ल करते भी हैं, कत्ल किए जाते भी हैं, वादन अलैहि हक़्क़न फित्तौरात वल इंजील, ये सच्चा वादा है जो तौरात और इंजील में भी किया गया है और कुरान में भी, वल कुरान व मन औफा बिअहदी मिनल्लाहि फस्तबशिरू बिबैइकुम अल्लज़ी बायअतुम बिह व ज़ालिका वल फौज़ुल अज़ीम। तो ये अल्लाह की तरफ से एक हक है और तौरात इंजील में मौजूद है, कुरान में मौजूद है, और जो अहद तुम करते हो उसको पूरा करो, और वस्तबशिरु खुशियाँ मनाओ बिबैइकुमुल्लज़ी बायअतुम बिह, जो तुमने बैअत की है। और उसके बाद ये बात बताई जा रही है न नबी के लिए न अहले ईमान के लिए जायज है, 113 नंबर आयत है देखिए। और हमारे एक सदर साहब थे, ये दिल्ली गए जाके, ये गांधी के मज़ार पे जाके हाथ उठाए उन्होंने, अब अंदाज़ा लगाइए गांधी की मज़ार पे जाने की आपको क्या ज़रूरत थी और वहाँ दुआ करने की आपको क्या ज़रूरत थी, आपको
अल्लाह कह रहा है 113 में, मा कान लिन नबी वल्लज़ीन आमनु अन यस्तग़फिरू लिल मुशरिकीन, न तो नबी के लिए जायज़ है और न अहले ईमान के लिए जायज़ है कि वो किसी मुशरिक की दुआए मग़फ़िरत करें। लौ कानू उली क़ुरबा मिन बादि मा तबय्यन लहुम अन्नहुम असाबुल जहीम, और चाहे वो आपके रिश्तेदार ही क्यों ना हो, जब आपको मालूम हो जाए कि ये दोज़ख़ वाले हैं तो उनकी वो न की जाए उनकी। और इस हज़रत इब्राहिम के जहाँ तक इस्तग़फ़ार का ताल्लुक था, ली अभी ही इल्ला अम्मा उदतिन व आदहा इया फलम्मा तबय्यन लहु अन्नहु अदुवुल लिल्लाह तबर्रअ मिन्हु, तो ये बात यहाँ पर खोल दी गई है। अब इसके बाद देखिए आयत नंबर 118 में उन तीन लोगों का किस्सा बयान किया गया है जो मुनाफिक हरगिज नहीं थे, लेकिन बशरी कमज़ोरी की बुनियाद पर वो पीछे रह गए थे। वअला सलासति लज़ीना खुल्फू हत्ता इज़ा दाक़त अलैहिमुल अर्ज़ बिमा रहबत व दाक़त अलैहिम अन्फुसुहुम, जो पीछे रह गए थे या पीछे कर दिए गए थे तो उनके लिए ज़मीन तंग हो गई, और वज़न्नु अल्ला मलजा मिन अल्लाहि इल्ला इलैह, और उनको पुख्ता यकीन हो गया कि अल्लाह के अलावा कोई हस्ती नहीं बचा सकती। इन्नल्लाहा तवाबुर रहीम, और अल्लाह ताला ही तौबा को कबूल करने वाला है। अब देखिए यहाँ या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाहा मा काना लिअहलिल मदीनति वमन हौलहुम मिनल आराबी अन यतखल्लफू अर रसूलिल्लाह वला यरग़बू बिअन्फुसिहिम अन नफ्सिह ज़ालिका बिअन्न युसीबहुम ज़मअ वला नसबुन वला मख़मसतुन फी सबीलिल्लाह ولا يطؤون موتي ان يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا الا كتب لهم به عمل صالح। तो अब ये लंबी चौड़ी तफसील यहाँ बताई जा रही है कि जो लोग अल्लाह के लिए वादियाँ पार करते हैं, जिहाद में हिस्सा लेते हैं, तो उनके लिए क्या अजर है, और जो लोग घर में बैठ कर फजूल मुतालबात करते हैं, न तो वो पैसे खर्च करते हैं न वो किसी का लंबा सफ़र करते हैं, तो अल्लाह ताला इनको जानता है। इसके बाद अल्लाह तरगीबन कह रहा है वमा कानल मुमिनून लियनफिरू काफ़ा फलौला नफरा मिन कुल्ली फ़िरक़ति मिनहुम ताइफ़तुन लितफ़क्कहू फ़िद्दीन वलियुन्ज़िरू क़ौमहुम इज़ा रजऊ इलैहिम लअल्लहुम यहज़रून। तो फरमाया कि किसी मोमिन के लिए जायज़ नहीं है कि वो वमकान अलमोमिनून लियनफिरू काफ़ा, यानी मोमिनीन के लिए ये ज़रूरी नहीं है कि वो सब के सब निकले अगर जिहाद फ़र्ज़ ऐन नहीं है तो, या फिर इल्म की तलब में। तो अल्लाह कह रहा है कि चंद लोग क्यों हर ग्रुप से नहीं निकले, फलौला नफ़रा मिन कुल्ली फ़िरक़ति मिनहुम ताइफ़तुन लियतफ़क़्क़हू फ़िद्दीन, उनको आकर दीन की गहरी समझ हासिल करना चाहिए था। इससे मालूम हुआ कि दीन का इल्म सीखना फ़र्ज़ किफ़ाया है, और फिर वो अपने इलाके में जाके फिर समझा देते, इलाके में जाकर समझा देते कि जो हमने यहाँ सीखा है वो क्या है। अब इसके बाद देखिए आयत आ रही है आयत नंबर 123 या अय्युहल्लज़ीना आमनू क़ातिलुल्लज़ीना यलूनकुम मिनल कुफ़्फ़ार, जो मदीने के अतराफ की बस्तियां हैं आपके करीब तरीन लोग हैं इनके साथ जंग कीजिए, और वलयजीदू फीकुम ग़िलज़ा, तुम्हें अपने अंदर एक शिद्दत महसूस करनी चाहिए। और फिर यहाँ मुनाफिकीन का ज़िक्र हुआ कि अल्लाह ताला इनके दिल की गंदगी में और गंदगी का इजाफ़ा कर देता है, और यही वजह है हर साल इनकी आप कोई ना कोई साजिश मुलाहिज़ा फरमाते हैं। तो इसके बाद अब आ जाइए सूरतु तौबा के आखिरी पैराग्राफ पर जो आयत नंबर 128 और 129 पर मुश्तमल है, दो ही आयात हैं
اور اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قدر کرنے کا حکم دیا گیا ہے. لقد جاءکم رسول من انفسکم, بلا شبہ تم لوگوں کے پاس ایک رسول آ گئے ہیں جو خود تمہارے اندر سے ہے, عربوں میں سے. عزیز علیہ ما عنتم, جو تمہارا مشکل میں پڑ جانا ان کے لیے بہت شاق گزرتا ہے. حریص علیکم, تمہارے لیے بہت زیادہ حریص ہیں. اور بالمومنین رؤوف الرحیم, ایمان لانے والوں کے لیے تو سراپا رحمت ہے, ہمیشہ رحمت ہے. اور فَإِن تَوَلَّوْا, اور اگر یہ منہ پھیر لیں, فقط فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ, اللہ کے علاوہ کوئی الہ نہیں ہے, میں نے اسی پر بھروسہ کر لیا ہے, اور وہ عرش عظیم کا مالک ہے. تو یہاں سورۃ توبہ ختم ہوتی ہے آیت نمبر 129 پر. اس کا پہلا مضمون ہے کہ مشرکین عرب کے خلاف جہاد ضروری ہے, اور ان کو ڈیڈ لائن دے دی گئی. پھر اگلے پیراگراف میں بتایا گیا کہ منافق یہود و نصارہ کے خلاف جہاد ضروری ہے. پھر اس کے بعد منافقین کے بارے میں بتایا گیا کہ یہ آستین کے سانپ ہیں, ان پر چوکنے رہنے کی ضرورت ہے, یہ نقصان پہنچا سکتے ہیں. اور آخری پیراگراف میں بتایا گیا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ لوگوں کے لیے حریص ہیں, آپ لوگوں کا مشکل میں پڑنا ان کے لیے ناگواری کا سبب بنتا ہے, اور جو ہے ان کی قدر کرو. اور پھر بتایا گیا کہ اللہ کے علاوہ کوئی الہ نہیں ہے, اسی پر میں نے بھروسہ کر لیا ہے, اور وہ عرش عظیم کا مالک ہے. اب دیکھیے, آج ہم سورۃ یونس کے بارے میں کچھ باتیں آپ کو بتانا چاہتے ہیں. سورۃ یونس ایک مکی سورۃ ہے. غور فرمائیے کہ پہلی سورۃ فاتحہ مکی تھی, پھر چار سورتیں بقرہ, آل عمران, نساء اور مائدہ مدنی تھیں. پھر اس کے بعد دو سورتیں مکی آئیں, انعام اور آراف. پھر اس کے بعد دو سورتیں مدنی آئیں, انفال اور توبہ. اب یہ دسویں سورت ہے سورۃ یونس. اب یہاں سے ایک لمبا سلسلہ ہے سورتوں کا جو تمام کی تمام مکی ہیں. اور یہ سورۃ یونس, اور اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ ہود ہے, اور یوسف ہے, اور راد ہے, اور ابراہیم ہے, اور ہجر ہے, اور نحل ہے, اور بنی اسرائیل ہے. یہ ساری سورتیں مکی دور کی آخری سورتیں ہیں, جب ظلم و ستم اپنی انتہا کو پہنچ گیا تھا. اور یہ اب پورا ایک پھر قرآن مجید کا ایک مزاج بدلتا ہے. سورہ یونس میں آپ دیکھیں گے کہ تین باتیں ہیں بنیادی طور پر, اور وہ یہ کہ توحید کا اثبات اور شرک کی تردید, شرک کی جو ہے اس کی جڑوں کو کھوکھلا کر کے دکھایا گیا ہے کہ شرک ایک بے اصل چیز ہے. دوسری چیز توحید کے مضمون کے بعد جو یہاں آئی ہے کہ رسالت کیا ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے کہ تاریخ کو دیکھو کہ انبیاء آتے رہے ہیں, جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی ماننے کے لیے, رسول ماننے کے لیے تیار نہیں تھے. تیسری بات یہ کہ یہ لوگ آخرت کو ماننے کے لیے تیار نہیں تھے. تو یہاں توحید, رسالت اور آخرت, تینوں مضامین کا جواب آ گیا ہے. اس کے علاوہ یہاں بار بار قرآن مجید سے استدلال کیا گیا ہے. اور اس سورت کی ایک بڑی خصوصیت یہ ہے کہ اس کا ہر پیراگراف قرآن مجید کی حقانیت پر ختم ہوتا ہے. یہ ثابت کرتا ہے کہ اور چیلنج دیتا ہے کہ یہ اللہ کا کلام ہے. اور اس سورت کے اندر مشرکین مکہ کی طرف سے اٹھائے گئے سوالات کا جواب بھی ہے. 109 آیات ہیں, مکی سورت ہے. چلیے, جو پہلا جو پیراگراف ہے اس میں صرف دو آیات ہیں,
इसमें क़ुरान मजीद का एक तारुफ़ है, और उसके बाद जो दूसरा पैराग्राफ है इसमें बताया गया है कि ये लोग मुनकिर आखिरत हैं, आखिरत को नहीं मानते, जन्नत दोज़ख जवाब हिसाब किताब अजाब सवाब को। ये 17-18 आयात पर मुश्तमल है, 3 से लेकर 20 तक। और उसके बाद आयत नंबर 21 से 46 तक 26 आयात हैं, इसमें बताया गया है कि क़ुरैश की दुनियादारी और मादा परस्ती क्या है, और क़ुरान मजीद की दावत क्या है। क़ुरान मजीद अल्लाह का कलाम है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलाम नहीं है। चौथा पैराग्राफ 12 आयात पर मुश्तमल है, 47 से 58 तक। यहाँ बताया गया है कि ये मुनकिरीन रिसालत भी हैं और मुनकिरीन क़यामत भी हैं, इन से मुजादला और बहस है। इसके बाद आयत नंबर 59 से 70 में बताया गया है कि मुशरिकीन मक्का ने अपने तौर पर हलाल व हराम के कवायद मुकर्रर कर लिए, हालांकि अल्लाह ताला ने इसके लिए कोई सनद कोई दलील नाजिल नहीं की थी। ये खुद साख्ता हलाल व हराम के उसूल थे, और ये बिदती लीडर यही करते हैं, वो अपने हलाल व हराम के अपने उसूल बना लेते हैं। और छठा पैराग्राफ आयत नंबर 71 से 93 तक तकरीबन 22-23 आयात पर मुश्तमल है, और यहाँ फिर इनके साथ मुजादला है आखिरत के बारे में, जिस तरह बिल्कुल उसी तरह है जिस तरह चौथे पैराग्राफ में था। छठे पैराग्राफ में भी यही चीज़ आपको मिलेगी। सातवां पैराग्राफ जो है वो क़ुरान के बारे में है कि ये शक से एक पाक किताब है, और दीन में कोई ज़बरदस्ती नहीं है, दीन को ज़बरदस्ती किसी शख्स पर मुसल्लत नहीं किया जाएगा। आखिरी पैराग्राफ 6 आयात पर मुश्तमल है, 104 से 109 तक। इसमें बताया गया है कि जो लोग क़ुरान को तस्लीम कर लेते हैं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत को मान लेते हैं, तौहीद इख्तियार करते हैं, उन्हें कहा गया है कि वो डटे रहें, वो मज़लूम हैं तो सब्र व इस्तिकामत का मुजाहरा करें, अल्लाह ताला उनके लिए रास्ते खोल देगा। तो ये है जनाब सूरत यूनुस, जिसका मरकज़ी मज़मून यही है कि मुनकिरीन तौहीद, मुनकिरीन रिसालत और मुनकिरीन आखिरत के साथ मुजादला है, बहस है, और उनके सामने दलील पर दलील रखी गई है और क़ुरान मजीद का दिफा किया गया है। सूरत यूनुस 109 आयात पर मुश्तमल है, जैसा कि पहले हमने बताया था, और इसका पहला पैराग्राफ क़ुरान से मुताल्लिक है, इब्तदाई 2 आयात। अलिफ लाम रा तिल्क आयातुल किताबिल हकीम, ये किताब हकीम की आयात हैं। क्या लोगों को ताज्जुब इस बात पर है कि उनके अंदर से एक आदमी लोगों को डराने के लिए पैदा किया गया है, और ये किताब खुशखबरी देती है उन लोगों को जो इस पर ईमान लाते हैं। और लेकिन अफसोस काफिरों का ये मामला है, वो ये कहते हैं इन हाजा लसाहिरु मुबीन। तो देखिए अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये कह रहे हैं कि ये खुले जादूगर हैं, साहिरु मुबीन, इल्ज़ाम आ गया। पहली आयत क्या है, क़ुरान हकीम है, किताब हकीम है, और तुम्हारे अंदर से ख़ुद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम पैदा किए गए हैं, आखिरी रसूल के तौर पर भेजे गए हैं, लेकिन लोगों का रवैया क्या है कि ये खुले जादूगर हैं, साहिर मुबीन है। अब यहाँ ये पहला पैराग्राफ ख़त्म हो जाता है। अब अगला पैराग्राफ देखिए जिसमें 18 आयात हैं, और इसमें फिर क़ुरान का मज़ीद तारुफ है, अल्लाह का तारुफ है। अब देखिए अल्लाह कौन है, इन रब्बकुमुल्लाहुल्लज़ी खलक़स समावाति वल अर्ध फ़ी सित्तति अय्याम। खलक़, देखिए खालिक है,
पहली चीज़ है खालिक, उसके बाद इन्ना रब्बकुम, वो रब है, रब है, खालिक भी है और रब भी है, यानी पैदा करने वाला भी वही है पूरे निज़ाम को, और उस निज़ाम को चलाने वाला भी वही है। ऐसा नहीं है कि पैदा करने वाला कोई और है, चला कोई और रहा है। जैसे मिसाल के तौर पर जापनीज़ में फ़र्ज़ कीजिए एक गाड़ी बना दी, पाकिस्तान में इम्पोर्ट होके आ गई वो, तो चला पाकिस्तानी रहे, ये मामला नहीं है। पैदा करने वाला भी कायनात को अल्लाह ताला ही है और चला भी वही रहा है। उसके बाद बताया गया कि युदब्बिरुल अम्र, और वो अवामिर की तदबीर करता है, मुदब्बिर है, युदब्बिरुल अम्र। और बताया गया मा मिन शफीन इल्ला मिन बादी इज़्नी, इस गलत फहमी में न रहो कि तुमको कोई और बचा लेगा, और अल्लाह की इजाज़त के बग़ैर कोई शफी नहीं हो सकता। ज़ालिकुम अल्लाहु रब्बुकुम, ये है तुम्हारे रब का सही तसव्वुर। ज़ालिकुम अल्लाहु रब्बुकुम, तुम जो समझ रहे हो गलत गलत गलत, ज़ालिकुम अल्लाहु रब्बुकुम, ये है तुम्हारे रब का सही तसव्वुर। फ़ाबुदूहु, लिहाजा उसी की इबादत करो। अफला तज़क्करून, तो क्या तुम लोग इस नसीहत को कबूल नहीं करोगे? अब देखिए, इस इधर देखिए, दावत के अंदाज को देखिए, इधर देखिए, पहले चूँकि वो खालिक है, चूँकि वो रब है, चूँकि वो तमाम अवामिर की तदबीर करता है। क्या तदबीर का मतलब है? कि बारिश को बरसाता है, बादलों को घेर के ले आता है, दिन के बाद रात, रात के बाद दिन, और यानी यहाँ ज़िंदगी की असबाब फराहम करता है, तदबीर करता है ना, हमारी ज़रूरियात को पूरी करता है, वो रोशनी का, पानी का, हवा का, ऑक्सीजन का इंतज़ाम करता है। तो ये है सही अल्लाह, और वही, उसी के पास सारे इख्तियारात हैं, किसी और के पास इख्तियारात नहीं है, लिहाजा उसी की इबादत करो। फाबुदूहु, उसी की तरफ, इलैहि मर्जिउकुम जमीअ, उसी की तरफ तुम सबको लौटना है। अब देखिए, वादल्लाही हक्कन, यानी आखिरत पर ईमान ले आओ, अल्लाह की तौहीद पर ईमान लाओ, आखिरत पर ईमान ले आओ। और वही उसी ने कल का आगाज़ किया है, वही इआदा करेगा, और क़यामत का मकसद किया है, लियज़ियल्लज़ीना आमनू वअमिलुस्सालिहाति बिलक़िस्त, ताकि ईमान लाकर नेक अमल करने वालों को ठीक ठीक इंसाफ के मुताबिक बदला मिल जाए, और जहाँ तक इनकार करने वाले हैं उनके लिए शराब मिन हमीम, खौलता हुआ पानी है और दर्दनाक अजाब है। और अल्लाह कौन है जिसने सूरज की रोशनी और चांद का नूर रख दिया और इनकी मंजिलें मुकर्रर कर दी, कद्दरहू मनाज़िल, ताकि लितालमू अदद सिनीन वल हिसाब। अब इस देखिए, कैलेंडर बना दिया ना, दिन, एक दिन गुजर गया, रात आ गई, फिर नया दिन शुरू हो गया, अब गिनते जाइए, एक दिन हो गया, दो दिन, और सात दिन के बाद हफ्ता हो गया, महीना पूरा हो गया, तो फिर आपको तनख्वाह मिलनी चाहिए। तो यानी हिसाब, आप कैलेंडर का तालमु अदद सिनीन, आपकी उम्र कितनी है, 10 साल की, 20 साल की, 40 साल की, 50 साल की, पता चल गया, टाइम स्केल आपके सामने आ गया, और फिर हिसाब किताब आपके लिए आसान हो गया। और मा खलकल्लाहु ज़ालिका इल्ला बिलहक, तो बताया गया कि ये सारी चीज़ें अल्लाह ने पैदा नहीं की मगर एक मकसद के तहत। वो मकसद क्या है? इंसान की आजमाइश। इल्ला बिलहक, देखिए इल्ला बिलहक के दो मतलब हैं। पहला मतलब ये है कि ठीक ठीक प्रेसाइसली नपी तुली है हर चीज़ यहाँ की, जितनी ऑक्सीजन की ज़रूरत थी उतनी ऑक्सीजन रखी गई, जितनी नाइट्रोजन की ज़रूरत थी उतनी नाइट्रोजन रखी गई, जितने लोहे की ज़रूरत थी लोहा रखा गया, जितनी चांदी की ज़रूरत थी उतनी चांदी रखी गई, प्रेसाइज है। दूसरी चीज़, कोई भी चीज़ बेकार नहीं है, हर चीज़ बामकसद है। और युफस्सिलुल आयाति लिक़ौमी यालमून, अल्लाह ताला तफसील से अपने दलायल रखता है ताकि लोग समझ जाएँ।
और बताया गया कि रात और दिन के इख्तिलाफ़ में और ज़मीन आसमान की पैदाइश में लआयातिल लिक़ौमी यत्तकून, उनके लिए दलायल हैं उन लोगों के लिए जो अल्लाह के गज़ब से बचना चाहते हैं। अब इसके बाद बताया जा रहा है मुनकिरीन आखिरत कौन है। देखिए एक लफ्ज़ है कुरान मजीद का, ये याद कर लीजिए, लिख लीजिए, ख़ास इस्तेला है कुरान मजीद की और वो इस्तेला है लिका। लिका लिका कहते हैं लिका उन, लाम काफ अलिफ हमज़ा लिका उन। इसका दूसरा मसदर इसका है मुलाकातुन, लाका युलाकी से लिका उन और मुलाकातुन यानी अल्लाह ताला से मुलाकात। इन्ना लजीना ला यर्जूना लिका अना, वो लोग जो अल्लाह की मुलाकात की उम्मीद नहीं रखते, वह रदु बिल हयाती दुनिया और दुनिया की ज़िंदगी में मगन हैं, खोए हुए हैं, वत्मअन्नु बिहा और उसी से पूरी तरह मुतमईन हैं, वल्लज़ीनहुम अन आयातिना गाफिलून, वो हमारे दलाइल से बेखबर होते हैं। यानी उनको कुरान समझने के लिए वक्त नहीं है। कुरान में हर काफिर की दलील का जवाब है, हर मुनकिर की दलील का जवाब है और हर दिल के शक के कांटे का जवाब है। कोई शक ऐसा नहीं है जिसको कुरान मजीद दूर नहीं कर सकता, बशर्त ये कि इंसान बसीरत की आंखें खोलकर कुरान मजीद का मुताला करे। मुसलमान भी नहीं करते, बस रमज़ान में सुन लेते हैं तरावी के अंदर, और ना सुनाने वाले को कुछ पता चलता है ना सुनने वाले को कुछ पता चलता है। उलाइका मा वाहुमुन नार बिमा कानू यक्सिबून, जो अल्लाह ताला की आखिरत के निज़ाम पर यकीन नहीं रखते उनका ठिकाना आग है, और इसलिए कि वो दुनियावी ज़िंदगी में मगन और खोए हुए हैं। इसके बाद अल्लाह ताला हिदायत देता है, फ़नज़र उल्लज़ीना ला यर्जूना लिक़ाअना फ़ी तुग़यानिहिम यामहून, तो ये जो हमारी मुलाकात पर यकीन नहीं रखते उनको हम इसी हाल में भटकता छोड़ देते हैं। कज़ालिका ज़ुय्यिना लिल्मुसरिफ़ीना मा कानू यामलून, इसी तरह हद से गुज़रे हुए लोगों को हम उनके बुरे आमाल को खूबसूरत बनाकर उसमें मशगूल रखते हैं। फिर बताया गया कि देखो तारीख से सबक हासिल करो, वलकद अहलकनल कुरून मिन क़ब्लिकुम, कितनी नस्लों को हमने पहले हलाक कर दिया जब उन्होंने ज़ुल्म किया, कज़ालिका नज़्ज़िल क़ौमल मुजरिमीन, मतलब क्या है, तुम्हें भी हलाक किया जा सकता है, कज़ालिका नज़्ज़िल क़ौमल मुजरिमीन, इसी तरह तो हम मुजरिम कौमों को जजा देते हैं, बदला देते हैं। एक बड़ी अहम आयत आ रही है, ज़रा इसको समझ लीजिए, बड़ी अहम आयत आ रही है, आयत नंबर 14 है, ज़रा इसको समझ लीजिए तो आप तारीख के एक बहुत बड़े सबक को समझ जाएंगे। देखिए सूरतुल आराफ में हमने बयान किया था कि पहले अल्लाह ताला ने 3500 कबल मसीह में नूह अलैहिस्सलाम की कौम को हलाक किया, उसके बाद आद की कौम को, हूद अलैहिस्सलाम की कौम को खलीफा बना दिया, जानशीन बना दिया, और उसमें भी बिगाड़ पैदा हुआ तो उनको हलाक कर दिया, फिर समूद को, कौम साले को जानशीन बना दिया, खलीफा बना दिया, फिर उसके बाद लूत अलैहिस्सलाम को खलीफा और जानशीन बना दिया, उनको हलाक करने के बाद शोएब अलैहिस्सलाम की कौम को जानशीन और खलीफा बना दिया, और उसके बाद फिर फिरौन की कौम को जानशीन बना दिया और उसके बाद उनको भी हलाक कर दिया। उसके बाद क्या हुआ, बनी इसराइल को खिलाफत अता की गई जो 2500 साल रही, अब उन फिर उन्होंने अल्लाह के अहकाम को फरामोश कर दिया, उसके बाद आखिरी रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लाया गया। उसके बाद बनू उमैया ने खिलाफत राशिदा के बाद हुकूमत संभाली, उसके बाद अब्बासी आ गए, अब्बासियों को हटा के फिर उस्मानियों को लाया गया, और उसके बाद फिर मुसलमान जवाल का शिकार होते गए, फिर अंग्रेज़ दुनिया में एक बड़ी कुव्वत की हैसियत से आए, उनका सूरज भी गुरूब हो गया,
फिर अमेरिका और रूस दो बड़ी ताकतों के साथ आए, और उसके बाद फिर रूस भी ख़त्म हो गया, अब अमेरिका की कुव्वत है। लेकिन इसको भी चलता हो, कोई और कुव्वत आ जाएगी या मुसलमान दोबारा दुनिया में गालिब हो जाएंगे। तो ये है तिलकल अय्याम नुदाविलुहा बैनन्नास, के ये अय्याम की गर्दिश है जो लोगों के दरमियान में होती रहती है। देखिए अब अल्लाह क्या कह रहा है कि जब हमने कई कौमों को हलाक किया, आयत नंबर 14 सूरह यूनुस, सुम्म जालनाकुम खलाइफ फिल अर्द मिन बादी, फिर हमने तुमको ऐ कुरैश के लोगों तुमको ज़मीन पर खिलाफत अता की, तुमको इख्तदार अता किया, लिन उनको हलाक करने के बाद, लिनन्ज़ुरा कैफ़ तअमलून। ये देखिए तीन लफ्ज़ है, लिनन्ज़ुरा कैफ़ तअमलून, ताकि हम देखें कि तुम लोग किस तरह अमल करते हो। और मैंने बताया था आपको पहले, अब दोबारा बता रहा हूँ, वहाँ सूरतुल आराफ़ में बताया था, पाकिस्तान 74 साल पहले बना 1947 में, आज हम 2021 में हैं। क्यों हमें पाकिस्तान अल्लाह ने दिया? लिनन्ज़ुरा कैफ तअमलून, ताकि हम देखें कि आपके आमाल कैसे हैं, आपके करतूत कैसे हैं। आपके करतूत अच्छे नहीं हैं, आपने सूद को नहीं मिटाया, आपने इस्लाम को पीछे डाल दिया, आप रिश्वत लेते रहे, आप माल खाते रहे, किकबैक्स और कमीशन खाते रहे, आप गैर मुस्लिम लोगों की ग़ुलाम बने रहे, उनकी डिक्टेशन पर चलते रहे, अपनी दौलत दूसरे मुल्कों में मुंतकिल करते रहे, आपके रवैये अच्छे नहीं थे। अच्छा देखिए, अब मुशरिकीन मक्का जो मुनकिर थे इसमें, आखिरत को नहीं मानते थे, उनका डिमांड, उनका मुतालबा क्या था? आयत नंबर 15 देखिए, अब वईज़ा तुतला अलैहिम आयातुना, जब कुरैश के लीडरों के सामने हमारी आयात तिलावत की जाती हैं, कुरान की बयनात खुली खुली, قال الذين لا يرجون لقاءنا, जो हमारी मुलाकात आखिरत की उम्मीद नहीं रखते, वो कहते हैं ईति बिकुरआनिन गैरी हादा औ बद्दलो, ये जो कुरान है इसके अलावा कोई दूसरा कुरान ले आइए, या इसमें तरमीम कर दीजिए, तब्दीली कीजिए, ये कुरान जूं का तूं जैसे ये है हमें मंजूर नहीं है, इसमें तो हमारे आलेहा की शान में गुस्ताखी है, ये तो कुतुब और अख्ताब का जिक्र ही नहीं करता, ये कुरान गौसे आज़म का जिक्र नहीं है, यहाँ कुतुबुल अख्ताब का जिक्र नहीं है, इसके बजाय कोई दूसरा कुरान ले आइए, हमारे पीरों का यहाँ पर सत्यानाश हो गया है, तो बदलो। ये था देखिए मुशरिकीन मक्का का मुतालबा, या तो इसके बजाय दूसरा कुरान ले आइए या इसमें तरमीम कर लीजिए। कुल ऐ मोहम्मद सासम, जवाब दीजिए, मा यकूनु ली अन उबद्दिलहू मिन तिल्का नफ्सी, मैं अपनी तरफ से इसमें तब्दीली करने का मजाज नहीं हूँ, आई डोंट हैव एनी अथॉरिटी टू अमेंड, इन अत्तबिउल्ला इल्ला मा यूहा इलैया, मैं तो सिर्फ़ एक पैरवी करता हूँ जो कुछ मुझ पर वही की जाती है, इन्नी अखाफु इन असैतु रब्बी अज़ाब यौमिन अज़ीम, मुझे तो ये अंदेशा है कि मैं अगर अपने रब की नाफरमानी करूँगा तो एक अजीम अजाब में मुब्तला हो जाऊँगा। और उसके बाद देखिए एक और दलील आती है, एक और दलील, फ़क़द लबिस्तु फ़ीकुम उम्रन मिन क़ब्लिही अफ़ला ताक़िलून, ऐ कुरैश के लोगों, मैं 40 साल तुम्हारे दरमियान गुजार चुका हूँ, 40 साल तक तुम मेरा किरदार देख चुके हो, क्या मैं कोई झूठा साबित हुआ हूँ कभी? मुझे क्या लोग सादिक अमीन नहीं कहते थे? मैंने तुम्हारे दरमियान एक उम्र गुजारी है, क्या मैं ये झूठा दावा कर सकता हूँ कि मैं नबी हूँ? या मैं अपनी तरफ से ये कुरान घड़ रहा हूँ, क्या मैं इसमें तब्दीली का मजाज हूँ? नहीं, तो तुम्हारी अक्ल कहाँ है? अफला ताकिलून। और उसके बाद बताया गया कि जो अल्लाह के ऊपर झूठ बांधता है तो और उसकी आयात कहेंगे झुटलाता है तो वो मुजरिम है और मुजरिम कभी फलाह नहीं पाते।
ये समझिए। अब उसके बाद सुनिए, व याबुदून, वा, यहाँ वाव का मतलब है इन तमाम दलाइल के बावजूद। यहाँ वाव का तर्जुमा कीजिए कि अल्लाह खालिक है, अल्लाह रब है और अल्लाह मुदब्बिर है, सारी तदबीर कर रहा है, सारे इंतज़ाम कर रहा है और यहाँ बका के लिए जो कुछ ज़रूरी है कर रहा है, इसके बावजूद आप अल्लाह को नहीं मानते। और याबुदून मिन दूनिल्लाह, उसके अलावा कई खुदाओं को मानते हो, और ऐसे खुदा जो ना फ़ायदा पहुंचा सकते हैं ना नुकसान, माला यदुरहुम वला यनफउहुम। और क्या कहते हैं, हाउलाई शुफाउना इंदल्लाह। अब सुनिए, ये हमारे सिफारिशी हैं, अल्लाह इनकी बात नहीं चाल सकता, बड़े बुजुर्ग हैं, अल्लाह सुनिए चुपचाप खामोश बैठेगा, ये हमारी सिफारिश कर देंगे तो अल्लाह तो मजबूर है इनके सामने। अल्लाह की अथॉरिटी नहीं है, हमारे ये शुफ़ा की अथॉरिटी है, हमारे गौस, हमारे कुतुब हमारा काम बना देंगे। हम इनकी इबादत क्यों करते हैं, हम इनकी पूजा क्यों करते हैं, इसलिए कि ये अल्लाह के पास सिफारिश है। वो अल्लाह को मानते थे लेकिन अल्लाह को एक बेबस और कमज़ोर खुदा मानते थे, और शुफ़ा को कहते थे कि इख्तियारात अल्लाह ने इनको दे दिए। कुल अतुनब्बिउन अल्लाह, अच्छा इनका जवाब दीजिए, आप अल्लाह को खबर दे रहे हैं, अल्लाह की मालूमात में इजाफा कर रहे हैं, अल्लाह को नहीं मालूम कि अल्लाह ने किसको पैदा किया, कौन वो इख्तियार रखता है कौन नहीं रखता। सुबहाना, सुबहाना का मतलब है अल्लाह कमज़ोर नहीं है, तुम्हारे शुफा पावरफुल नहीं है, तुम्हारे सिफारिशी जिन खुदाओं पर तुम यकीन रखते हो कि अल्लाह के पास सिफारिश करेंगे शफी बनेंगे, ये पावरफुल नहीं है, वो अल्लाह पर दबाव डालकर गलत फैसले नहीं करा सकते। वो शराबियों को, चोरों को, डाकुओं को, लुटेरों को माफ़ी नहीं दिलवा सकते, उनके पास कोई इख्तियार नहीं है। शफाअत का सारा निज़ाम अल्लाह के पास है, वलिल्लाहि शफाअतु जमीअन, जैसा कि सूरह ज़ुमर की आयत नंबर 44 में कहा गया, वलिल्लाहि शफाअतु जमीअन, शफाअत का सारा इख्तियार अल्लाह ताला के हाथ में। वतआला अम्मा युशरिकून, सुभान है वो, बेऐब है, सारे इख्तियार उसके पास हैं, जो उस पर इल्ज़ाम लगाए जा रहे हैं और गलत सिफात उससे मंसूब की जा रही हैं उनसे वो पाक है। अब उसके बाद देखिए कहा गया, वो ये कहते हैं, लौला उन्ज़िला अलैही आयतुम मिन रब्बी, तो अच्छा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कोई मुजज़ा कोई क्यों नाजिल नहीं हुआ, तो हालांकि कुरान एक ज़िंदा मुजज़ा है। वो कहते थे नहीं, कोई और उनके साथ फरिश्ते क्यों नहीं आए, कोई हिस्सी मुजज़ा क्यों नाजिल नहीं हुआ। फ़कुल, इसका जवाब दीजिए, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जवाब दीजिए, इन्नमल ग़ैबु लिल्लाह, ग़ैब का इल्म अल्लाह के पास है, मेरे पास नहीं है, उसकी मर्ज़ी है जो चीज़ वो नाजिल कर दे। और फ़ंतज़िरु इन्नी मअकुम मिनल मुंतज़िरीन, अब यहाँ पर दूसरा पैराग्राफ ख़त्म होता है, इंतज़ार करो बच्चों, इंतज़ार करो, मैं भी आपके साथ इंतज़ार करता हूँ, देखते हैं अब ऊँट किस करवट बैठता है, और बहुत जल्द आपको पता चल जाएगा कि ऐ ज़ालिमों, तुम्हारा ज़ुल्म दुनिया में चलेगा या इस्लाम के मज़लूम वफ़ादार वो जंगे बद्र में तुम्हें शिकस्त देते हैं, ये बहुत जल्द पता चल जाएगा। आप भी इंतज़ार कीजिए और हम भी इंतज़ार करते हैं। सूरत यूनुस का तीसरा पैराग्राफ, सूरत यूनुस का तीसरा पैराग्राफ, आयत नंबर 21 से आयत नंबर 46 तक तकरीबन 25 आयात पर मुश्तमल है, और उसमें बताया गया है कि कुरैश के लोग अल्लाह को मानते हुए अल्लाह के बारे में कैसी चालबाजियां इख्तियार करते हैं, उनसे बहस की गई है, उनसे मुजादला किया गया है और कुरान मजीद पर एतराज़ात का जवाब दिया गया है। तो बताया गया है कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जो अल्लाह के साथ मकर करते हैं, और जब अल्लाह ताला उनको खुशकी में या तरी में चलाता है और उसके बाद होता यह है कि वो किसी आफत में गिरफ़्तार हो जाते हैं,
और कभी तो ये होता है कि बड़ी खुशगवार और साजगार हवा चलती है और कभी कश्ती डगमगाने लगती है। तो उस वक्त दाऊ दाऊ दाउल्लाह मुखलिसीन लहुद्दीन, वो फिर उस वक्त अपने दीन को खालिस करके अल्लाह ताला को पुकारते हैं और उसके बाद ये अहद करते हैं कि अगर यहाँ से हमें नजात मिल जाएगी तो हम शुक्र की ज़िंदगी गुजारेंगे। वो चंद लम्हे होते हैं, 5 मिनट, 10 मिनट, 15 मिनट के, जब वो मुसीबत में फंस जाते हैं। तो ये बात कुरान मजीद में बार बार आई है कि तौहीद एक फितरत की आवाज़ है। मुसीबत में आदमी इंसान ही को पुकारता है, इल्ला ये कि आदमी की तबीयत और फितरत मस्ख हो जाए। और लईन अंजैतना मिन हाज़िही लनकूनन मिन शाकिरीन, ऐ अल्लाह अगर तू इस आफत से, मुसीबत से हमें नजात दे देगा तो हम शुक्रगुजार बंदे बनकर रहेंगे। फिर क्या होता है, फलम्मा अंजाहुम इज़ा हुम यबगून फिल अर्द बिगैरिल हक, और जब हम उनको नजात दे देते हैं फिर ज़मीन में वो फसाद बरपा करना शुरू कर देते हैं, लोगों पर ज़्यादती शुरू कर देते हैं वो बग़ैर किसी इस्तेहकाक के। अब अल्लाह कहता है या अय्युहन नास इन्नमा बग़युकुम अला अन्फुसिकुम, ये तुम्हारी बगावत, ये तुम्हारी नाशुक्री, ये तुम्हारे अपने खिलाफ जाएगी। इन्नमा बग़युकुम अला अन्फुसिकुम, सुनो फिर वही रिश्वत, वही सूद, वही शराब, वही रक्स, वही नमाज से फरार, अल्लाह से फरार, आखिरत के तसव्वुर को हटा देना। तो फरमाया मता अल हयाति दुनिया, ये दुनिया की ज़िंदगी का सरो सामान है, फिर तुम हमारे पास आओगे और फिर जो है तुम्हें बताया जाएगा कि तुम क्या कुछ करते रहे हो। उसके बाद बताया गया कि इस दुनिया की मिसाल ऐसी है जैसे अल्लाह ने आसमान से पानी बरसाया और उसके बाद फसलें लहलहा कर शादाब हुई जिससे इंसान और जानवर फैज़याब हुए, फिर ज़मीन ने अपनी बहार और अपना जोबन दिखाया, यहाँ तक कि लोगों ने समझा कि अब हम इस फसल को काट लेंगे क्योंकि फसल तो लहलहा रही है, फल लगा हुआ है और खेत हरे भरे हैं। अचानक हुआ ये, अताहा अमरुना लैलन औ नहारन फजअलनाहा हसीदा, अचानक हमारा फैसला आ गया। अताहा अमरुना, रात के वक्त या दिन के वक्त, और हमने उसको, वो जो फसल तैयार थी, फल तैयार थे, खेती तैयार थी, फजअलनाहा हसीदा, उसको काट के रख दिया, सब फसल बर्बाद हो गई। कअल्लम तखन बिल अम्स, गोया कि कल वहाँ उसका वजूद ही नहीं था। كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون والله يدعو إلى دار السلام, इस तरह हम अपनी दलीलें उन लोगों के सामने रखना चाहते हैं जो गौर करना चाहते हैं, और सुनो अल्लाह तुम्हें सलामती के घर की तरफ दावत दे रहा है। والله يدعو إلى دار السلام, लेकिन तुम लोग हो कि नाशुक्रे, शिर्क पर और बुत परस्ती पर डटे हुए हो और आखिरत का इनकार करते हो, लिका मुलाकात का इनकार करते हो। तो सुनो कि अगर तुम नेकियां करोगे, दो कवानीन बताए गए, दो फार्मूलास, लिल्लज़ीन अहसनुल हुस्ना व ज़ियादतुन, जो अच्छे काम करेंगे उनको अच्छा अजर मिलेगा, खूबसूरत अजर मिलेगा और उससे ज़्यादा मिलेगा। और वल्लज़ीन कसबुस सय्यिआत, और जो लोग बुराइयाँ करेंगे, जज़ा सय्यिअतिन बिमिस्लिहा, बुराई का बदला उतना ही होगा। यानी नेकी को तो वो 10 गुना 700 गुना और उससे भी ज़्यादा बढ़ा कर दे सकता है, लेकिन बुराई का बदला उतना ही दिया जाएगा। इससे मालूम हुआ कि अल्लाह की रहमत उसके गज़ब पर हावी है। अब फिर देखिए सवाल किया जा रहा है इन नाशुक्रों से जो अल्लाह के बारे में बगावत का रवैया इख्तियार करते हैं और खालिस दुनियादार मादा परस्त होते हैं। कुल, इनसे पूछिए, मैं यरसुकुकुम मिनस समाई वल अर्द, आसमान और ज़मीन से तुम्हें कौन रिस्क देता है। अम्मई यमलिकु सम अवल अफसार, और कौन समाअत और बसारत, समाअत और बसारत का इख्तियार रखता है।
कौन आपको बहरा कर सकता है, कौन आपको अंधा बना सकता है। और वमन युखरिजुल हय्य मिनल मय्यित व युखरिजुल मय्यित मिनल हय, कौन मुर्दा में से जिंदा और जिंदा में से मुर्दा निकालता है। और वमन युदब्बिरुल अम्र, और कौन अवामिर की तदबीर करता है। फसयकूलूना लिल्लाह फसयकूलूना अल्लाह, तो वो ये ज़रूर कहेंगे कि अल्लाह ही करता है। तो फ़कुल अफ़ला तत्तकून, तो उनसे पूछिए फिर वो अल्लाह के ग़ज़ब से क्यों नहीं बचते। फ़ज़ालिकुम अल्लाहु रब्बुकुमुल हक़, ये है तुम लोगों का बरहक रब अल्लाह सुबहानहु व तआला। फ़माज़ा बादल हक़ इल्ला दलाल, और हक के बाद क्या है, गुमराही बाकी रह जाती है। फ़अन्ना तुसरफून, तुम लोग किधर घुमाए जा रहे हो। और इनसे पूछिए, इन मुशरिकीन से पूछिए, कुल, पूछिए, यहाँ कुल का मतलब है पूछिए, हल मिन शुरकाएकुम मन यब्दउल खल्क़ थुम्मा युईदुहू, क्या तुम्हारे शुरका में से कोई ऐसा है जो तकलीक का आगाज़ भी करता है और उसका इयादा करता है। किसी के पास ये इख्तियार है, किसी ईसा के पास, किसी मरियम के पास, किसी उज़ैर जिसको अल्लाह का बेटा तुम कहते हो, या फरिश्तों को अल्लाह की बेटियां कहते हो, किसी के पास ये इख्तियार है कि वो तख्लीक का आगाज़ करे और उसका इयादा करे। कुल, कह दीजिए, जवाब दीजिए, अल्लाहु यब्दउल खल्क़ थुम्मा युईदुहू। उसके बाद इनसे सवाल करो, हल मिन शुरकाइकुम मन यहदी इलल हक़, क्या तुम्हारे खुदाओं में से कोई शरीक ऐसा है जो हिदायत दे सके हक़ की तरफ। और उसके बाद वो ये उनका ये एतराज़, वमा काना हादल क़ुरआन अन युफ्तरा मिन दूनिल्लाह, ये क़ुरान ऐसा कलाम नहीं है कि गैरुल्लाह की तरफ से इसे घड़ लिया जाए। वलाकिन तस्दीक अल्लज़ी बैन यदई, बल्कि जो आप लोगों के हाथों में है उसकी तस्दीक में है। व तफसील अल किताब ला रईब फीही मिन रब्बिल आलमीन, यानी एक ऐसा कलाम है जिसमें कोई शक नहीं है जो रब्बुल आलमीन की तरफ से नाजिल किया गया है। अम यकूलू नफ्तराहु, क्या ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इल्ज़ाम लगाते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस कुरान को घड़ लिया। कुल, तो इनसे कहिए, फातू बि सूरतिन मिसली, तो इनको चैलेंज दीजिए ना, फातू बि सूरतिन मिसली वदउ मन इस्ततातुम मिन दूनिल्लाह इन कुंतुम सादिकून, और मदद के लिए जितने तुम्हारे खुदा हैं मिन दूनिल्लाह सबको आवाज़ दीजिए, ऐसी एक सूरत आप पैदा कर सकते हैं। ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलाम नहीं है, ये इंसानी कलाम नहीं है, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन का कलाम है। तुम लोग किस गलत फहमी में मुब्तला हो। उसके बाद फरमाया, वमिन हुम मन युमिन वमिन हुम मन ला युमिन भी, इसमें से कुछ लोग हैं जो इस कलाम पर ईमान लाते हैं और कुछ इस पर ईमान नहीं लाते। तो वमिन हुम मन यस्तमिऊन इलैक, अब देखिए यहाँ एक जुमला ज़रा समझिए, इनमें से कुछ ऐसे हैं जो ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी बात को तवज्जो से सुनते हैं। उसके बाद एक जुमला छुपा हुआ है, कुछ सुनते हैं ना, इसका जुमला क्या है, वमिन हुम ला यस्तमिऊन इलैक, ये छुपा हुआ है, यहाँ मौजूद नहीं है मैं, और कुछ ऐसे हैं जो आपकी बात को तवज्जो से नहीं सुनते। उसके बाद अल्लाह सवाल करता है, अफा अंता तुस्मिउ सुम्मा वलौ कानू ला याकिलून, तो ऐ मोहम्मद सासम क्या आप बहरों को सुना सकते हैं, तो जो अक्ल से काम लेना नहीं चाहते। वमिन हुम मन यंज़ुरु इलैक, इनमें से कुछ लोग हैं जो आपकी तरफ देखते हैं, इसका क्या मतलब है, कुछ लोग ऐसे भी हैं जो आपकी तरफ तवज्जो नहीं करते, नहीं देखते, तो क्या आप अंधे को रास्ता दिखा सकते हैं। तो उसके बाद अल्लाह कह रहा है, देखो, इन्नल्लाह ला यज़लिमु नासा शैअन वलाकिन नासा अनफुसहुम यज़लिमून, अल्लाह किसी इंसान पर ज़रा बराबर भी ज़ुल्म नहीं करता, बल्कि लोग अपने आप पर ज़ुल्म करते हैं। अल्लाह का कलाम तो सबके लिए है, तो इसमें जो खुशनसीब होंगे
वो इस किताब से फ़ायदा उठाएंगे, इस किताब पर ईमान लाएंगे, इसके मुताबिक अमल करेंगे, और जो बदबخت होंगे उसका इनकार कर देंगे, और उसके बाद फिर क़यामत के दिन अल्लाह ताला सबको जमा करेगा। उसके बाद अल्लाह ताला कहता है क़द खसिरा अल्लज़ीना कज़्ज़बू बिलिक़ाइल्लाह वमा कानू मुहतदीन। बिलाशुबा वो लोग खसारे में मुब्तला हो गए जिन्होंने हमारी मुलाकात क़यामत के दिन हमारी मुलाकात का इनकार किया, उसको झुठलाया, और हमारी तरफ ही तुम लोगों को लौटना है। सुम्मा अल्लाहु शहीदुन अला मा यफ़अलून। और बात याद रखो कि तुम लोग ये लोग जो कुछ कर रहे हैं उस पर अल्लाह ताला शहीद है, गवाह। तीसरा पैराग्राफ ख़त्म हो जाता है। चौथा पैराग्राफ आयत नंबर 47 से 58 तक 12 आयात पर मबनी है, और यहाँ आप देखेंगे कि जो मुनकिरीन रिसालत है, मुनकिरीन क़यामत है, उन्हीं के बारे में मुजादला है। और एक बात समझ लीजिए कि इसके हर पैराग्राफ में गुफ्तगू का इख्तिताम होता है क़ुरान मजीद की हक्कानियत की दलीलों पर। यह ख़ास बात है सूरत यूनुस की। तो यहाँ पहली बात जो कही जा रही है वो रिसालत की है, आयत नंबर 47 में, वली खुल्ली उम्मतिन रसूल। हर उम्मत के लिए एक रसूल होता है, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी रसूल हैं और पूरी दुनिया की तरफ भेजे गए हैं। और जब रसूल आ जाता है तो फिर कौम का फ़ैसला हो जाता है, इंसाफ के साथ उनके साथ जुल्म नहीं किया जाता। अब इसके बाद बताया गया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इख्तियारात क्या हैं, तो वो ये पूछते हैं मता हाज़ल वाद, कि क़यामत कब वाक़े होगी। कुल, इनको जवाब दीजिए, ला अमलिकु ली नफ़्सी दर्रन वला नफ़अन इल्ला माशा अल्लाह, लिकुल्ली उम्मतिन अजल इज़ा जा अजलहुम फला यस्तक़िरून सा'अतन वला यस्तक़दिमून। कि देखिए, मैं मेरे हाथ में कुछ नहीं है, मैं ख़ुद अपनी ज़ात को फ़ायदा और नुकसान नहीं पहुंचा सकता, मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हूँ, मोहम्मद बिन अब्दुल्ला हूँ, अल्लाह का रसूल हूँ, अल्लाह मुझ पर वही भेजता है, लेकिन मैं बंदा हूँ, मेरे इख्तियार में कुछ नहीं, सब कुछ अल्लाह के हाथ में, मैं अपने लिए भी ला अमलिकु लिनफ्सी, अपनी ज़ात के लिए भी नफ़ा और नुकसान का इख्तियार नहीं रखता। सुनो, हर कौम के लिए एक अजल होती है, और जब वो अजल आ जाती है, वक्त मुकर्रा आ जाता है, तो उसमें एक सेकंड की भी कमी पेशी नहीं होती। और अब उसके बाद बताया जा रहा है कि उस वक्त फिर जब अजाब आ जाए तो ईमान कबूल नहीं किया जाता। अब देखिए पैराग्राफ का इख्तिताम होता है आयत नंबर 58 पर, या अय्युहन नास, ऐ लोगो, ऐ सारी दुनिया के लोगो, क़द जाअतकुम मौइज़तुम मिन रब्बिकुम, तुम लोगों के पास तुम्हारे परवरदिगार की जानिब से एक नसीहत आ गई है, व शिफ़ाउल लिमा फिस्सुदूर, ये तुम्हारे सीने के अमरा, सीने की बीमारियों के लिए शिफा है, दवा है ये, व हुदम व रहमतुल लिल मोमिनीन, और ये हिदायत है, रहमत है ईमान लाने वालों के लिए। तो ये शिफा है, देखिए कुरान मजीद एक शिफा है, और आपको पता है कि सहाबा किराम ने एक सरदार को सांप काटा था, उस तो उन्होंने सूरह फातिहा पढ़कर दम किया और उसको शिफा मिल गई। तो उन्होंने, उस सरदार ने इनको बकरी एक तोहफे में दे दी, तो वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने उन्होंने पेश किया उसको, तो उन्होंने कहा कि मेरा भी इसमें हिस्सा लगाओ। तो यानी सूरतुल फातिहा जो है वो सूरतुल शिफा भी है, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जिसमें रूहानी अमराज का इलाज है। मिसाल के तौर पर सूरतुल फलक और सूरतुल नास, ये हर किस्म के शर की मुदाफियत के लिए बहुत मुफीद है। तो अब यहाँ से देखिए पांचवां पैराग्राफ शुरू होता है आयत नंबर 59 से लेकर 70 तक, ये भी 12 आयात हैं।
यहाँ मुशरिकीन की खुद साख्ता शरीयत पर बात की गई है। तो ये मजहबी लीडर करते ये हैं, ज़रा गौर से सुनिए बात। ये जो अल्लाह के अहकाम के दो मुखालिफिन होते हैं, एक सेक्युलर लोग होते हैं, एक मजहबी लोग होते हैं। ज़रा इसको समझिए, एक अल्लाह का कानून होता है, एक इंसानों का कानून होता है। एक गॉड्स लॉ है जिसको शरिया कहते हैं, शरिया द लॉ ऑफ गॉड, और एक होता है मैन मेड लॉ। ये मैन मेड लॉज बनाने वाले भी दो किस्म के होते हैं, एक मजहबी लोग होते हैं, एक गैर मजहबी लोग होते हैं। अच्छा, मजहबी लोग कैसे कवानीन बनाते हैं? वो कहते हैं कि ये जन्नती दरवाज़ा है, जो इस जन्नती दरवाजे से गुजरता जाएगा वो जन्नत में जाएगा। वो ये कहेंगे कि ये कब्र बड़ी मुकद्दस है, इसके अतराफ़ सात फेरे लगाओ, इसके ऊपर चादर चढ़ाओ, इसको धो के पियो, अर्क गुलाब से धो। ये कब्र है, इसके ऊपर संगे मरमर का जो है मकबरा बनाओ, ताजमहल बनाओ, बहुत मुकद्दस जगह है, बीवी की याद में ताजमहल। तो ये होती है बिदअती लोगों की बनाई हुई शरीयत। अच्छा, सेक्युलर लोग होते हैं जो किसी खुदा को, मज़हब को, दीन को नहीं मानते, वो कहते हैं ठीक है, कानून बनाओ, शराब हलाल है, कानून बनाओ, होमोसेक्सुअलिटी हलाल है, मर्द की मर्द से शादी हो सकती है, औरत की औरत से शादी हो सकती है। तो ये अल्लाह के कानून के मुकाबले में जो इंसानी कवानीन बनते हैं वो दोनों किस्म के लीडर बनाते हैं। तो मुशरिकीन ने मक्का जो है ये बिदअती मजहबी मुशरिक लीडर थे। इसी तरह सुन लीजिए, हर मज़हब के अंदर यही हुआ है। हिंदू मज़हब के अंदर भी बिदअती लीडर पैदा हुए। ईसाइयत में सबसे बड़ा बिदअती लीडर जो पैदा हुआ वो सेंट पॉल था। तो हर गुमराह मज़हब के अंदर इस तरह के लोग पैदा हो जाते हैं। जैसे मिसाल के तौर पर कुछ लोग मुहर्रम में मातम शुरू कर देते हैं, ये बिदअती लीडर होते हैं, ये नई रस्में ईजाद कर दी। कुछ ने रबी अव्वल की रस्में ईजाद कर दी, कुछ लोगों ने 14 शाबान की रात और नसफ शाबान की रात की बिदअतें ईजाद कर दी। हलवे और पटाखे ये उन्होंने ईजाद कर दिए। नई नई शरीयत होती है, नया कानून होता है। अब देखिए यहाँ इसका जिक्र किया जा रहा है। पहले ये आयत देखिए, قُلْ أَرَأَيْتُمْ مَا أَنزَلَ اللَّهُ لَكُمْ مِنْ رِزْقٍ فَجَعَلْتُمْ مِنْهُمْ حَرَامًا وَحَلَالًا। तो ज़रा ये बताओ कि तुमने कभी गौर किया, जो अल्लाह ने तुम्हारे लिए रिस्क नाजिल किया था, इसमें से तुमने कुछ को हराम कर लिया और कुछ को हलाल कर लिया, ये क्यों किया? قُلْ पूछिए, अल्लाहु अज़ीना लकुम अम अल्लाही तफ्तरून, क्या अल्लाह ने तुमको इसकी इजाज़त दी थी, क्या तुम अल्लाह के ऊपर झूठ बांध रहे हो, अपनी तरफ से बना के ये हलाल है वो हराम है ये फैसले कर रहे हो? तो जो है, वमा तकूनू फ़ी शानिन वमा तत्लू मिन्हु मिन कुरआनिन वला तअमलून मिन अमलिन इल्ला कुन्ना अलैकुम शुहूदन इस्तफीदून फ़ी। तो अब यहाँ बताया जा रहा है कि अल्लाह से कोई चीज़ भी छुपी हुई नहीं है, जो कुछ भी तुम करते हो उस पर अल्लाह गवाह है। और वला फिस्समाई वला असगर मिन ज़ालिक वला अकबर इल्ला फी किताब मुबीन, हर चीज़ छोटी बड़ी एक किताब मुबीन में दर्ज है। और यहाँ अहले ईमान की दरमियान में शान बताई गई कि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हैं इन हालात में, जबकि आपके ख़िलाफ़ ये प्रोपेगेंडा किया जा रहा है कि इस कुरान को मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद घड़ लिया है। अला इन औलिया अल्लाह ला खौफ़ुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, याद रखें अल्लाह के नेक बंदे न किसी खौफ में मुब्तला होते हैं और न आफत आने के बाद वो किसी रंज और मलाल में गिरफ़्तार होते हैं। इनके लिए खुशखबरी है और यही अल्लाह का कानून है। वला यहज़ुनका क़ौलुहुम, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनकी बातें आपको आज़ुर्दा न करें, रंजीदा न करें। इन्नल इज़्ज़त लिल्लाहि जमीअन, इज़्ज़त और इख्तदार सारी एक का सारा वो अल्लाह ताला के हाथ में है।
और जो लोग ये गैरुल्लाह को पुकार रहे हैं ये लोग सिर्फ वहम और गुमान की पैरवी कर रहे हैं और इनके पास कोई पुख्ता दलील नहीं है कि खुदाई में अल्लाह के अलावा भी कोई और शरीक है। अब अल्लाह ताला के बारे में बताया गया कि हुवा लज़ी जाला लकुमुल लैला लितस्कुनू फीही, अल्लाह ही ने तुम लोगों के लिए रात बनाई है ताकि तुम लोग आराम कर सको, वन्नहारा मुबसिरा, और दिन को रोशन बना दिया, इन फ़ी ज़ालिका लआयातिल लिक़ौमी यस्मऊन, इसमें दलीलें हैं उन लोगों के लिए जो बात को सुनना चाहते हैं और कहते हैं झूठा झूठी बात, इत्तखज़ अल्लाहु वलदा, अल्लाह ने औलाद बना लिया, सुबहाना, तो इन्हें अल्लाह की न बेटे हैं अल्लाह की न बेटियां हैं, और मुशरिकीन मक्का कहते थे कि फरिश्ते अल्लाह की बेटियां हैं, और यहूद व नसारा कहते थे कि उज़ैर और ईसा अल्लाह के बेटे हैं, सुबहाना, अल्लाह की ज़ात बेऐब है, उसको क्या ज़रूरत है, लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्द। और उसके बाद फरमाया जो लोग अल्लाह पर झूठ बांधते हैं, ला युफ्लिहून, इन्नल लज़ीना यफ्तरूना अलल्लाहिल कज़िब ला युफ्लिहून, ला युफ्लिहून, ये कभी फलाह नहीं पा सकते, और हम इनको फिर अज़ाब शदीद से दो चार करेंगे। सूरत यूनुस का छठा पैराग्राफ आयत नंबर 71 से 93 तक 23 आयात पर मुश्तमल है। इसमें दो पैगंबरों के किस्से भी आए हैं, एक तो हज़रत नूह अलैहिस्सलात वस्सलाम का और दूसरे हज़रत मूसा और हारून के मुखालिफ फिरौन का किस्सा यहाँ पर नक़ल हुआ है। और आखिर में ये बताया गया है कि जब अज़ाब आ जाता है उसके बाद ईमान का इजहार फ़ायदा नहीं देता, और यहाँ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की बद्दुआएं भी नकल हुई हैं। देखिए सबसे पहले कहा गया वतलु अलैकुम नबअ नूह, तो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का किस्सा पढ़कर इनको सुनाइए कि हज़रत नूह ने अपनी कौम से कहा था कि मेरा आपके पास क़ियाम अगर आपके लिए नागवार हो गया है, आप बर्दाश्त नहीं कर सकते, और मेरी नसीहत आपके लिए बहुत भारी हो गई है, तो मैंने सुन लो, मैंने अल्लाह पर भरोसा कर लिया है, अल्लाह तवक्कलतु फअजमीउ अमरकुम व शुरकाअकुम, तुम लोग मिलकर अपने शुरका और अपने बुतों के साथ मेरे ख़िलाफ़ जो करना है वो कर लो और मुझे कोई मोहलत न दो, मैं तो अल्लाह का रसूल हूँ, अल्लाह पर भरोसा करता हूँ, अल्लाह मेरी हिफाज़त करेगा। तो और देखो मैंने तुमसे कोई पैसा मांगा, कोई अजर मांगा, मैं तो तुम्हारी भलाई के लिए मैं बात करता हूँ, मेरा अजर तो अल्लाह के ज़िम्मे है, व उमिरतु अन अकून मिनल मुस्लिमीन, और मुझे हुक्म दिया गया है कि मैं मुसलमानों में शामिल हो जाऊँ, लेकिन फकज़्ज़बूहू, पूरी कौम ने उनको झुठलाया, फनजैनाहू, और हमने हज़रत नूह को बचा लिया, वमम माहु फिल फुल्क, और उनके साथ जो अफराद कश्ती में थे उनको भी बचा दिया, वजअलनाहुम खलाइफ, और हमने उनको ज़मीन पर खलीफा बना दिया। अब ये क्या है, इस्तिखलाफ़ फिल अर्ध है, मैंने बताया था आपको एक कौम को हलाक करने के बाद कुछ नेक लोगों को ज़मीन का खलीफा बना दिया जाता है, फिर उसके अंदर अच्छे और बुरे हो जाते, फिर बुरों को मार के जो अच्छे लोग होते हैं उनको ज़मीन पर खलीफा बना दिया जाता है, तो एक कौम को हटा कर दूसरी कौम को लाया जाता है, ये अल्लाह का कानून है। फरमाया वाग़रखना लज़ीना कद्दबू भी आयातिना फ़नज़ुर कैफ़ काना आक़िबतुल मुनज़रीन, फिर हमने गर्क कर दिया उन लोगों को जिन्होंने झुठलाया था हमारी आयात को, गौर फरमाइए कि उन लोगों का क्या अंजाम हुआ जिनको तंबीहात की गई थी, डराया गया था। उसके बाद सुम्मा बासना मिन बादिही रुसुलन इला कौमी फजाऊहुम बिलबैनात फमा कानू लियुमिनु बिमा कज़्ज़बू बिही मिन क़ब्ल, तो कज़ालिका नतबऊ अला क़ुलूबिल मुअ्तदीन, उसके बाद हमने कई रसूलों को भेजा, और सुम्मा बासना मिन बादिही मूसा व हारून,
तो अब ये नूह अलैहिस्सलाम और मूसा और हारून के दरमियान कई कौमें आई जिनको तबाह किया गया, आद को और समूद को, कौम लूत को और कौम शुएब को, और जो है और उनके दिल पर मोहर लगा दी गई, इसलिए कि वो हद से तजावुज़ करने वाले लोग थे। उसके बाद हजरत मूसा और हारून दोनों भाइयों को फिरौन व मलाई, फिरौन और उसके फौजी सरदार जो मिलिट्री कमांडर्स थे उसके, यानी हामान एक फौजी कमांडर था और कारून था गालिबन उनका, उसका वो जो है वजीर ख़जाना था, तो उनकी तरफ भेजा और दलाइल के साथ भेजा, आयात के साथ भेजा, मोजज़ात के साथ भेजा। फस्तकबरू वकानू कौम मुजरिमी। अब देखिए, अब दूसरी पार्टी को समझिए कि उनका रद्द अमल क्या था। उन्होंने तकबर का मुजाहरा किया और वो एक मुजरिम कौम थी। फलम्मा जाअहुमुल हक मिन इंदिना कालू इन हाजा लसेहरु मुबीन। जब हक आया तो उन्होंने कहा कि ये तो खुला जादू है। और हजरत मूसा कहने लगे कि जब हक आया है तो तुम हक को जादू कहते हो। वला युफलिस साहिरू, देखो जादूगर तो कभी फला नहीं पाते। जादू और चीज़ है, पैगंबरी और चीज़ है, जादू और चीज़ है, और अल्लाह की वही और चीज़ है, अल्लाह का कलाम और चीज़ है, और अल्लाह के मोजज़ात जो रसूलों को दिए जाते हैं वो और चीज़ है। जादूगर कभी फला नहीं पाते। इन्नहु वला युफलिहु साहिरून। अच्छा, वो कहने लगे आप तो हमें अपने बाप दादा के तरीक़े से हटाना चाह सकते हैं, और आप लोग तो ये चाहते हैं व तकून लकुमल किबरिया उफिल अर्द वमा नहनु लकुमा भी मोमिनी। तुम दोनों भाई ये चाहते हैं ज़मीन पर तुम दोनों की बड़ाई हो और हम हरगिज़ तुम दोनों पर ईमान नहीं लाएंगे। उसके बाद फिरौन ने कहा कि मेरे पास माहिर जादूगरों को ले आओ, और उसके बाद जादूगर लाए गए और हजरत मूसा ने उनसे कहा कि अलकुमा अंतुम बुलकून, जो तुम लोग फेंकना चाहते हो फेंको। फलम्मा अलकऊ, जब उन्होंने अपने डंडे और रस्सियां वो फेंक दी, हजरत मूसा ने कहा मा जी तुम भी ही सहर इन अल्लाह सयुबतिलू, तुम एक जादू के साथ आए हो, अल्लाह इसको मिटा देगा, मिटा देगा। इन अल्लाह ला युस्लिहु अमल अल मुफ्सिदीन, तो जो मुफ्सिदीन का अमल होता है उसमें अल्लाह कोई खैर नहीं रखता। अच्छा, उसके बाद हुआ क्या कि फमा आमन अली मूसा इल्ला ज़ुर्रियतु मिन कौमिही अला खौफिम मिन फिरऔन व मलइहिम अन यफ्तिनहुम। तो ज़रा इस बात को समझ लीजिए। देखिए, एक ऐसी फ़ज़ा होती है, मैं इसकी मिसाल देता हूँ, ज़रा गौर से सुन लीजिए। अब आप हिंदुस्तान की मिसाल लीजिए, आप माजी की मिसाल नहीं, मैं कुरान को असर हाजिर पर मुंतबिक करके समझाना चाहता हूँ आपको, ज़रा गौर से समझिए। अल्लाह कह रहा है हजरत मूसा के ऊपर चंद नौजवानों के अलावा कोई ईमान नहीं ले आया। वजह क्या थी? मिन खौफ अला खौफ मिन फिरऔन व मलाई, यानी फिरौन और उसके सरदारों के खौफ से, उसके कमांडरों के खौफ से, उसके गवर्नरों के खौफ से, उसके डिक्टेटर साथियों के खौफ से कोई ईमान नहीं लाया सिवाय चंद नौजवान। अच्छा, इधर देखिए, हिंदुस्तान में भी यही हुआ। जब जाकिर नायक ने अपनी बात शुरू की तो बहुत सारे हिंदू मुसलमान होने लगे। 500-500 लोग, हज़ार हज़ार लोग जमा हो जाते थे उनकी दावत के लिए। अब हिंदुस्तान ने महसूस ये किया, ये तो बिलख़ुसूस जुनूबी हिंद तो बहुत तेज़ी से मुसलमान हो जाएगा, बिलख़ुसूस मद्रास, कर्नाटक, महाराष्ट्र और केरला के लोग बहुत मुसलमान हो जाएंगे। ये चीज़ ऐसी थी जिसने हिंदू पंडितों को और मुतासिब लीडरों को उसने हिला कर रख दिया। उन्होंने फौरन उस पर पाबंदी लगा दी, उनकी नेशनैलिटी ख़त्म कर दी, उनके ख़िलाफ़ मुकदमे कायम कर दिए, उनके अकाउंट जब्त कर दिए। तो ये अब लोग डर गए और जो है CIA को, FBI को, इनको उनको सबको लगा दिया इनके पीछे, CID को, कि जो जाकिर नायक के लोग हैं उनको पकड़ो।
अब बेचारे वो कभी सऊदी अरब में है, कभी दुबई में है, अब वो चले गए मलेशिया में जाकर वहाँ की शरीयत इख्तियार करी। तो ये होता है, देखिए रियासत इस्लाम के ख़िलाफ़ हो जाती है। और ये जो आप देख रहे हैं कि मग़रिबी ममालिक ने और बिलख़ुसूस अमेरिका ने इस्लाम के ख़िलाफ़ जो प्रोपेगेंडा शुरू किया, तो ताकि लोग मुसलमान ना होने पाए। इस्लाम एक दहशतगर्द मज़हब है, ये टेररिस्ट है और ये बुनियाद परस्त है और ये दुनिया के लिए एक दहशत का पैगाम है। तो ये एक नेगेटिव मैसेज है जो रियासत की तरफ से, स्टेट की तरफ से जाता है, जो इस्लाम की राह में रुकावट बन जाता है। तो फरमाया गया, इन्न फिरऔना लआलिन फिल अर्द व इन्नहु लमिनल मुसरिफीन। ये भी कुरान की खास इस्तेला है। इधर देखिए, यहाँ मुसरिफीन का आम मतलब तो यही है ना, जो इसराफ करने वाला है उसको मुसरिफ कहते हैं। पैसे ज़्यादा खर्च करते हैं तो कहते हैं बड़ा मुसरिफ है, बहुत पैसा खर्च करता है। यहाँ मुसरिफीन का ये मतलब लफ्जी भी हो सकता है, लेकिन असल इसका मतलब है अब्यूज़ ऑफ पावर। अब्यूज़ ऑफ पावर यानी इख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल, और हुकूमतें यही करती हैं। यानी इंडिया में फंडामेंटल राइट्स हैं, सेकुलर कानून मौजूद हैं, लेकिन वहाँ की CID क्या करती है, झूठे मुकदमात कायम करके उनको तंग करती है। तो ये है अब्यूज़ ऑफ पावर, अब्यूज़ कानून का गलत इस्तेमाल और गलत इल्जामात लगाकर लोगों को सजा देना। और ये आलिन फिल अर्द, इन फिरऔना अला फिल अर्द लआलिन फिल अर्द, ये भी एक ख़ास इस्तेला है। ज़मीन पर बड़ा बनना, ज़मीन पर अपने आप को खुदा समझना और इख्तियारात का मालिक समझना, इंसानों को कत्ल करना, जबकि इंसान को ज़िंदगी कोई दूसरा इंसान नहीं दे सकता, मार डालना, जेलों में डालना, बुनियादी हुकूक सल्ब कर लेना, इन सब के लिए ये उलू फिल अर्द की इस्तेला इस्तेमाल हुई है। तो हजरत मूसा ने फिर मुसलमानों से कहा कि तवक्कलु इन कुंतुम मुस्लिमीन, अल्लाह पर भरोसा करो अगर तुम मोमिन हो। फ़क़ालू अलल्लाही तवक्कलना, तो जो मुसलमान हज़रत मूसा के साथ थे उन्होंने कहा ठीक है, हमने अल्लाह पर तवक्कुल किया। रब्बना ला तजअलना फितनतन लिक़ौमि ज़ालिमीन, अल्लाह हमें ज़ालिमीन के लिए फितना न बना देना। यानी ऐसा हौसला अता कर देना कि हमारे कदम डगमगा न जाएं और वो लोग न समझे देखो ये झूठे थे डगमगा गए। नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए। और वन नज्जना बि रहमतिका मिनल क़ौमिल काफिरीन, अल्लाह ने बचा लिया उनको, फिरौन को, पूरी फ़ौज को गर्क कर दिया, बनी इसराइल को बचा लिया। अच्छा, उसके बाद अवहैना इला मूसा वाखी, हजरत मूसा और उनके भाई हारून पर वही कर दी कि आप लोग मिस्र में एक घर को क़िबला बना लें, एक घर को मस्जिद बना लें। अब देखिए इससे क्या बात मालूम हुई, जब आपको आज़ादी नहीं होती, हुकूमत घर को मस्जिद बनाकर अपना काम शुरू कर देते हैं, अपनी इबादत शुरू कर देते हैं। वअकीमुस्सला, नमाज कायम करो। उसके बाद अब देखिए मूसा अलैहिस्सलाम की बद्दुआएं, वो जलाली बुजुर्ग थे बड़े, हजरत मूसा कहते हैं काला मूसा रब्बना इन्नका अतैता फिरऔना व मलअहू ज़ीनतन व अमवालन फिल हयाति दुनिया, ऐ अल्लाह तूने ऐ हमारे रब तूने फिरौन और उसके साथियों को, उसके सरदारों को और फौजी कमांडरों को दुनिया का माल, अमवाल और ज़ीनत और शान और शौकत अदा की है। रब्बना लियुदिल्लू अन सबीलिक, तो कहते अल्लाह से झगड़ते हैं, क्या इसलिए दी है कि लोगों को अल्लाह की राह से गुमराह कर दें, इसलिए दी है तूने? अल्लाह को देखिए अल्लाह से झगड़ा कर रहे थे मूसा अलैहिस्सलाम। उसके बाद बद्दुआ करते, रब्बना तमिस अला अमवालिहिम वश्दुद अला कुलूबिहिम फला यूमिनू हत्ता यरउल अदाब अल अली, तो इनके माल इनके ऊपर औंधे कर दे और इनके दिलों पर मोहर लगा दे, ये अजाब अलीम से पहले ईमान लाने वाले नहीं हैं। इसके जवाब में, इस बद्दुआ के जवाब में अल्लाह ताला ने फरमाया, कद उजीबत दावतुकुमा, तुम दोनों की दुआ कबूल कर ली गई है, फस्तकीमा
तुम लोग डडे रहो, वला तत्तबिआनी सबीलल्लज़ीना ला यालमून, तुम लोग उन लोगों के रास्ते की पैरवी न करना जो नहीं जानते। फिर क्या हुआ कि हमने बनी इसराइल को समंदर पार करा दिया, और जब रास्ता बन गया, बनी इसराइल दरिया को पार कर गए, तो वो उनके पीछे आए। फअतबअहुम फिरऔन व जुनूदहु, देखिए जुनूद का लफ्ज़ है यहाँ, फिरऔन व जुनूदहु बगयन व अदुवन, ज़्यादती के साथ, दुश्मनी के साथ, अकड़ते हुए जज्बे इंतकाम के साथ आगे आगे बनी इसराइल थे, और पीछे पीछे फिरऔन और उनकी फौज। फअतबअहुम फिरऔन व जुनूदहु बगयन व अदुवा, दुश्मनी के जज्बे के साथ, बगावत और तजावुज़ के जज्बे के साथ। हत्ता इज़ा अदरकहुल ग़र्क़, यहाँ तक कि वो सब ग़र्क़ हो गए। अब उसके बाद क़ाल आमंतु अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लज़ी आमनत बिही बनू इसराइल। अब फिरौन डूब रहा था, उसने कहा आमंतु, मैं ईमान लाया उस खुदा पर, ला इलाहा, वही खुदा है, उसके अलावा कोई इलाह नहीं है, जिस पर बनू इसराइल ईमान ले आए हैं। व अना मिनल मुस्लिमीन, फिरौन ने कहा मैं मुसलमानों में से हूँ। देख रहे, अल्लाह ने कहा आल आना, अब वक़द असीता, अब ईमान लाता है, अजाब आने के बाद ईमान लाता है? नहीं, अजाब आने के बाद किसी का ईमान कबूल नहीं किया जाता। वक़द असीता, इससे पहले तो तू बहुत अकड़ता था, नाफरमानी की, असीत कबल वकुंता बिनल मुफ्सिदीन, और तू मुफ्सिदीन में से था, तू छोटे छोटे बच्चों को कत्ल कर देता था, और बनी इसराइल की नस्ल कुशी करता था, तू बनी इसराइल को पूरे जो कौम को मिटा देना चाहता था तू। अच्छा, अब देखिए, और अल्लाह कहता है फल यौमन नज्जी का भी बदन, आज मैं तेरे बदन को बचा के रखूँगा। अब देखिए, आज भी दुनिया में इसकी बॉडी, इसका जिस्म मौजूद है। ये कुरान का मौजज़ा है, देखिए, ये 1430 साल पहले ये किताब नाजिल हुई है, मैंने ख़ुद फिरौन की लाश देखी है, उसका ये तारीखी मौजज़ा है, आज भी फिरौन की लाश मौजूद है। और अब इसके बाद वो डूबा, और कुछ मिल जाने के बाद उसकी लाश वो किनारे पर मिली, और उसको फिर वो महफूज किया गया, उसको दवाइयाँ वगैरह लगा कर। और उसके बाद अल्लाह कहता है देखिए, ली थकून अली मन खल्फक आया, कि ताकि तेरे बाद आने वालों के लिए एक निशानी हो, इबरत की दलील हो। व इन कसीर मिन नासी अन आयातिना लगाफिलून, लेकिन बहुत से लोग हमारी दलीलों से बेखबर होते हैं। और फिर हमने बनी इसराइल को एक सच्चाई का ठिकाना अता किया, उनको पाक रिस्क अता किया, और फमख्तलफू हत्ता जाअहमुल इल्म, लेकिन उन्होंने भी इख्तिलाफ किया इल्म आने के बावजूद, और अल्लाह फिर उनके इख्तिलाफात का फ़ैसला क़यामत के दिन करेगा। तो यहाँ पर छठा पैराग्राफ ख़त्म हो गया, इंशाल्लाह मज़ीद गुफ्तगू हम सातवें पैराग्राफ में करेंगे। सूरत यूनुस का सातवां पैराग्राफ आयत नंबर 94 से लेकर आयत नंबर 103 तक 10 आयात पर मुश्तमल है, और यहाँ ये बताया गया कि कुरान मजीद शक से पाक अल्लाह ताला का एक कलाम है, और अगर तुम तस्दीक करना चाहो तो अहले किताब से पूछो कि क्या इस तरह का कलाम उनके यहाँ मौजूद है या नहीं है। और यहाँ बताया गया कि इस्लाम के लिए लोगों को मजबूर नहीं किया जाएगा, अल्लाह ताला मज़हब की आज़ादी देता है, फ्रीडम ऑफ रिलीजन देता है, लोगों पर जबर नहीं किया जा सकता, ये आपकी इख्तियार का मसला है, चाहें तो इस्लाम कबूल करें, चाहे तो उसको मुस्तरद कर दें। तो पहली आयत में कहा गया देखिए, फ़इन कुंत फ़ी शक मिम्मा अनज़लना इलैक फ़सअली लज़ीना यक़रऊना किताब मिन क़ब्लिक, अगर आपको शक हो तो वो लोग जो पहले किताब पढ़ते रहे हैं उनसे पूछ लो।
और लकद जाअकल हक्कु मिन रब्बिक फला तकूनन्न मिनल मुमतरीन, बिला शुबा तुम्हारे रब की तरफ से ये एक हक नाजिल किया गया है, तो इसमें किसी किस्म का शक नहीं है, इसलिए शक में मुब्तला नहीं होना चाहिए। और उसके बाद एक वो अहम बात यहाँ बताई जा रही है कि जब किसी कौम पर अजाब आ जाता है उसके बाद ईमान लाना फ़ायदा बख्श नहीं होता, लेकिन इससे एक एक्सेप्शन है, एक इस्तेस्ना है, वो यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम का। फलौला कानत क़रियतुन आमनत फ़नफ़अहा ईमानुहा इल्ला कौम यूनुस। तो यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम, लम्मा आमनु कशफना अन्हुम अज़ाबल ख़िज़्य फ़िल हयाति दुनिया, तो जब वो ईमान लाए तो दुनियावी अजाब उन पर से टाल दिया गया है। वमत्तअनाहुम इला हीन, और एक ख़ास वक्त तक उनको मोहलत दे दी गई। और उसके बाद अल्लाह ताला कहता है वलौ शाअ रब्बुका लआमन मन फिल अर्दि कुल्लुहुम जमिया, अगर अल्लाह चाहता तो रूए ज़मीन के हर आदमी को हिदायत दे देता, हर आदमी जन्नत में चला जाता, लेकिन अल्लाह ने ऐसा नहीं किया। अल्लाह ने आपके ऊपर छोड़ा है, जो जन्नत में जाना चाहे जन्नत में चले जाए, जो दोजख में जाना है दोजख में जाए, यही तो इस दुनिया का इम्तिहान है। उसके बाद एक सवाल आ रहा है अफ़ा अंता तुकरिहु नास हत्ता यकूनू मोमिनीन, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि आप लोगों पर जबर करेंगे जब तक कि वो मोमिन नहीं हो जाते? अफ़ा अंता तुकरिहु नास हत्ता यकूनू मोमिनीन, नहीं ऐसा नहीं कर सकते, इसकी इजाज़त नहीं है, ये अल्लाह तौफीक की बात है, जिसको तौफीक मिल जाए वो कबूल कर लेगा। तो उसके बाद धमकी दी गई है, देखिए फ़हल यंतज़िरून, क्या ये लोग उसी तरह इंतज़ार में हैं, इल्ला मिसला अय्यामिल्लज़ीना ख़लौ मिन क़ब्लिहिम, जिस तरह वो बुरे दिन पिछली कौमों पर गुजरे हैं, कौम नूह पर, आद पर, समूद पर, कौम लूत पर, जिन्हें तबाह कर दिया गया है, क्या आप उसके इंतज़ार में हैं? कुल फंतज़िरू इन्नी माअकुम मिनल मुंतज़िरीन, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनको बता दीजिए मैं भी इंतज़ार करता हूँ, आप भी इंतज़ार कीजिए। सुम्मा नुनज्जी रुसुलना वल्लज़ीना आमनू कज़ालिक हक्कन अलैना नुंजिल मुमिनीन। ये बहुत बड़ी खुशखबरी है, देखिए बहुत बड़ी खुशखबरी है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा कराम के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। अल्लाह कह रहा है कि हम अपने रसूलों को बचा लेते हैं, हम अपने रसूलों को नुंजी रसूलाना, हम उनको नजात देते हैं, और इसी तरह अहले ईमान को जो नबी के ऊपर ईमान लाते हैं। क्या हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती के लोगों को हमने नहीं बचाया? हज़रत नूह को भी बचाया और उनके साथ ईमान लाने वालों को भी बचाया। हक्कन अलैना नुंजिल मोमिनीन, ये हमारा हक है, हम पर ये फ़र्ज़ है कि हम मोमिनीन को बचा लें। तो यहाँ बताया यही जा रहा है कि मुसलमान गालिब होकर रहेंगे, मुशरिकीन मक्का की शिकस्त होकर रहेगी और मक्का फतह होकर रहेगा। और अगरचे कि सूरह यूनुस 12 नबवी की नाजिल शुदा सूरत है, मक्के में नाजिल हुई 12 नबवी में, लेकिन 10 साल के अंदर देखा गया 8 हिजरी में रमज़ान के महीने में मक्का फतह हो गया और सब कुरैश के लोग मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ग़ुलामी में आ गए। और यहाँ पर देखिए 7वां पैराग्राफ ख़त्म होता है और आखिरी और 8वां पैराग्राफ शुरू होता है, और यहाँ हिदायात है मोमिनीन के लिए, आखिरी पैराग्राफ है, और यहाँ पर साफ साफ बता दी गई है कि आप लोगों को सब्र व इस्तेकामत का मुजाहरा करना है। कुल या अय्युहन्नास इन कुंतुम फी शक्किम मिन दीनी फलाअबुदुल्लज़ीना ताबुदूना मिन दूनिल्लाह वलाकिन आबुदुल्लाहल्लज़ी यतवफ़ाकुम वअमिरतु अन अकूना मिनल मोमिनीन। ऐ सारी दुनिया के इंसानों, अगर तुम्हें शक है मेरे दीन के बारे में तो सुन लो,
मैं उन खुदाओं की इबादत नहीं करता जिनकी तुम इबादत करते हो, मैं तो उस खुदा की इबादत करता हूँ जो तुम लोगों को मौत देता है, और मुझे हुक्म दिया गया है कि मैं मोमिनीन में शामिल हो जाऊँ, मुझे हुक्म दे दिया गया है कि मैं अपने रुख को सीधा रखूँ, मुझे हुक्म दिया गया है कि मैं मुशरिकीन में शामिल न हूँ। वला तदउ मिन दूनिल्लाह, मुझे हुक्म दिया गया है कि मैं अल्लाह के अलावा किसी और से दुआ न करूँ, किसी और को न पुकारूँ जो फ़ायदा और नुकसान नहीं पहुँचा सकते। और ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे बताया गया है कि अगर आपने ऐसा किया तो आपका शुमार भी जालिमीन में से होगा। और उसके बाद देखिए आयत नंबर 108, कुल या अय्युहन नास, ऐ मोहम्मद सल्लम सारी दुनिया को बता दीजिए, सारी दुनिया के लोगों में ऐलान कर दीजिए, या अय्युहन नास, ऐ सारी दुनिया के इंसानों, कद जाअकुमुल हक्कु मिन रब्बिकुम, आपके रब की तरफ से हक आ चुका है, फमन इहतदा फइन्नमा यहतदी लिनफ्सी, जो हिदायत हासिल कर लेता है वो अपने नफ्स का फ़ायदा कर लेता है, यानी फ्रीडम ऑफ रिलीजन है, कोई ज़बरदस्ती नहीं है। और वमन दल्ला फइन्नमा यदिल्लु अलैहा, और जो गुमराह होना चाहता है तो वो उसकी गुमराही उसके खिलाफ जाएगी, वमा अना अलैकुम बिवकील, और मैं तुम लोगों के ऊपर कोई मुहाफिज नहीं हूँ, मैं बचा नहीं सकता आप लोगों को। और आखिरी आयत में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिदायत दी गई, वत्सबी मा यूहा इलैक, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कुछ आप पर वही की जा रही है उसकी पैरवी कीजिए, वस्बिर हत्ता यहकुम अल्लाह, और डटे रहिए, डटे रहिए तौहीद पर, डटे रहिए यहाँ तक कि अल्लाह का फ़ैसला ना आ जाए। अल्लाह का फ़ैसला क्या मुराद है, यानी हिजरत का फ़ैसला ना आ जाए, जंगे बद्र में फ़ैसला ना आ जाए, और फतेह मक्का का फ़ैसला ना आ जाए। डटे रहिए तौहीद पर, झुकना नहीं है, दबना नहीं है। वहुवा खैरुल हाकिमीन, और वो बेहतरीन हाकिम है, बेहतर हाकिमों में सबसे बेहतर है, वो बेहतरीन फ़ैसला करने वाला है। तो ये है सूरत यूनुस का खुलासा, 8 पैराग्राफ हैं, और इसका मरकज़ी मज़मून यही है कि तौहीद हक है, इस्लाम हक है, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारी दुनिया की तरफ अल्लाह की तरफ से भेजे गए आखिरी रसूल हैं, और आप आखिरी किताब कुरान मजीद को लेकर आए हैं। इसमें कोई शक नहीं करना चाहिए, आखिरत के बारे में, जन्नत और दोज़ख़ के बारे में कोई शक नहीं होना चाहिए, और तुम लोगों की भी शामत आ सकती है जिस तरह कौम नूह अलैहिस्सलाम की शामत आई थी और फिरौन और उनके साथियों की शामत आई थी। अल्लाह ताला एक कौम को हटाकर दूसरी कौम को ले आता है, ये है इस पूरी सूरत यूनुस का मरकज़ी मज़मून। कुरान मजीद की 11वीं सूरत सूरत हूद है, और ये भी एक मक्की सूरत है, इसकी 123 आयात हैं और 8 पैराग्राफ हैं इसके। देखिए ये बहुत आसान सूरत है, हमने आपको सूरत आराफ पढ़ाई थी, और सूरह आराफ में बताया था आपको कि पहला हिस्सा तमहीदी है, आखिरी हिस्सा इख्तितामिया है, कंक्लूजन है, दरमियान में 6 पैराग्राफ हैं, और यहाँ दरमियान में 6 कौमों की हलाकत की दास्तान बयान की गई है। तो सूरह आराफ में की तरह सूरह हूद में भी मिन्नो अन उन्हीं 6 कौमों का तस्करा दरमियानी 6 पैराग्राफ में किया गया है, कौम नूह की हलाकत, फिर उसके बाद कौम आद यानी हूद अलैहिस्सलाम की कौम की हलाकत, उसके बाद कौम समूद यानी कौम साले की हलाकत, उसके बाद कौम लूत की हलाकत, और उसके बाद कौम शुएब की हलाकत, और सबसे आखिर में फिरौन और उसकी फ़ौज की हलाकत। तो ये किस्से आए हैं, लेकिन गौर कीजिए यहाँ एक अहम बात है, एक अहम बात है कि सूरत आराफ में बताया गया था कि अल्लाह ताला एक कौम को हलाक करने के बाद दूसरी कौम को खलीफा बना देता है, जानशीन बना देता है, और उनको फिर आजमाता है उनको, और वो भी जब नाकाम हो जाते हैं उनको हलाक करता है, फिर तीसरी कौम को लाता है, चौथी कौम को लाता है। तो ये कानून हलाकत
और कानून इस्तेबदाल वहाँ बयान किया गया था, लॉ ऑफ एनहिलेशन एंड लॉ ऑफ रिप्लेसमेंट। लेकिन यहाँ सूरह हूद में इस्तिग़फ़ार का मज़मून बहुत गालिब है और बार बार यहाँ ये कहा गया, तूबू इलल्लाह वस्तग़फिरू, तूबू इलल्लाह, अल्लाह की तरफ पलटो, रुजू करो, तौबा करो, इस्तिग़फ़ार करो। और क़ुरैश मक्का से भी तमहीदी पैराग्राफ में ये कहा गया है, अल्लाह की इबादत करो, तौबा करो, शिर्क से तौबा करो, इस्तिग़फ़ार करो। तो इस पूरी सूरत का मरकज़ी मज़मून मैं आपको बता देता हूँ कि दावत तौहीद को कबूल करके शिर्क और दीगर बड़े गुनाहों से तौबा करो, अल्लाह के हुजूर इस्तिग़फ़ार करने पर कौमों को मोहलत मिल जाती है, टाइम मिल जाता है, वरना इन्हें भी पिछली कौमों की तरह हलाक कर दिया जाएगा। अब देखिए सूरह हूद की 8 पैराग्राफ है, इब्तदाई 24 आयात में यहाँ मुशरिकीन मक्का से तौहीद इबादत का मुतालबा है और दूसरे पैराग्राफ में नूह अलैहिस्सलाम की कौम और नूह हज़रत नूह की दावत और उनकी कौम के रद्द अमल और उनकी हलाकत का तस्किरा है आयत नंबर 25 से आयत नंबर 49 तक। तीसरा पैराग्राफ हज़रत हूद और कौम आद के बारे में है, उनकी हलाकत के बारे में है, आयत नंबर 50 से 60 तक 11 आयात हैं। और चौथा पैराग्राफ आयत नंबर 61 से 68 तक 8 आयात पर मुश्तमल है, हज़रत सालेह की दावत और कौम समूद की हलाकत की सच्ची दास्तान है। पाँचवा पैराग्राफ आयत नंबर 69 से 83 तक, ये तकरीबन 15 आयात पर मुश्तमल है, यहाँ हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की दावत और उनकी कौम की हलाकत का तस्किरा है। छठे पैराग्राफ में हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की दावत पेश की गई है और बताया गया है कि उनकी कौम क्यों हलाक की गई। और सातवें पैराग्राफ में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की दावत पेश की गई है और आले फिरौन की हलाकत की सच्ची दास्तान रकम की गई है। आखिरी पैराग्राफ आयत नंबर 100 से 123 तक 24 आयात पर मुश्तमल है और यहाँ भी तौहीद इबादत का मुतालबा है। तो आप देखेंगे कि इब्तदाई 24 आयात में और आखिरी 24 आयात में दोनों में डिमांड और मुतालबा किसका है, तौहीद इबादत का। ओ बुदुल्लाह मालकुम मिन इलाहिन गैरु, अल्लाह की इबादत करो, अल्लाह के अलावा तुम लोगों का कोई और इलाह नहीं है, कोई ताकतवर हस्ती ऐसी नहीं है जो काबिले इबादत हो, काबिले इताअत हो। तो ये है सूरह हूद, 123 आयात पर मुश्तमल है और इसका मरकज़ी मज़मून तौबा और इस्तिग़फ़ार है और इसमें हलाकत की धमकी है उन कौमों के लिए जो शिर्क छोड़ने के लिए तैयार नहीं होती। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। Ramadan, Ramadan, Ramadan.